The webinar will begin shortly. Please remain on the line. Good afternoon, friends. Myself, CA Raj Chawla, organizer of this webinar. Welcome you all into today's webinar on resolving the difficulties faced during filing of annual return of GSTR, and you are facing whatsoever problem during your GST audit. So today we have with us CA Praveen Sharma ji, a very renowned chartered accountant, expert in GST, to guide you all in this regard. So I request CA Praveen Sharma ji to please start his deliberation. Thank you. Hello, good evening to all of you. Welcome to today's webinar. Today is 15th of June. We are discussing one more topic, removing in difficulty in filing of annual return and GST audit. सबसे पहले हम बात करेंगे 15 जून पे हम हैं 30th जून इज द लास्ट ड्यू डेट टू फाइल द एनुअल रिटर्न एंड द जीएसटी ऑडिट फर्स्टली वी हैव टू चेक कि आपने अपनी GSTR9 एंड जीएसटी ऑडिट स्टार्ट कर दी होगी उसमें कुछ डिफिकल्टीज यू हैव फेस दैट वी हैव डिस्कस्ड इन दिस वेबिनार आपके सामने पीपीटीज होगी यू विल स्टार्ट विद योर पीपीटी वी हैव अ टू पीपीटी वन पीपीटी इज रिलेटेड टू द GSTR9 डिफिकल्टीज And another PPT is related to the how to file GSTR9C on the portal. Somehow we have two Excel sheet also. We will also share that Excel sheet. On the basis of that Excel sheet, we have prepared a very smooth flow of the data from our books, from our 3B, from our 1 to GSTR9 and 9C. We have created a WhatsApp group also. In this WhatsApp groups, you can ask any of your query at the end hour of the seminar, of this webinar. So, the topic is the webinar on removing difficulty in filing of annual return. So let us start the topic. One minute, can we start with the PPT? So let us discuss the important issues that we have faced in GSTR9. The issue is that जब हम अपनी GSTR9 फाइल कर रहे हैं तो उसके अंदर हमें आउटवर्ड सप्लाई और इनवर्ड सप्लाई से रिलेटेड चीजें हमें समझनी है कि व्हाट डेटा वी आर एबल टू फिल इन टेबल नंबर 4, टेबल नंबर 9, टेबल नंबर 10, टेबल नंबर 14 दैट वी हैव डिस्कस फर्स्टली फॉर द पर्पस एंड फॉर द फाइलिंग ऑफ GSTR9 लेट मी स्टार्ट विद द PPT. Okay.
for your PPTX. So, agenda for the webinar, the answering issues related to the filing of annual return form GSTR 9, 9A, 9C and their technical problems. Let us start one by one discussion. So today, yesterday, today is 15th of June, yesterday was 14th of June. One important news has been shared by the GSTN. First is, ki hume turnover kya pick karna hai for the purpose of 9C eligibility. That the GSTN has also clarified in yesterday in their news that form GSTR 9C is to be filled by all those taxpayers whose aggregate turnover has been exceeded rupees 2 crores. And that says in a financial year 2 crores. Hum pichle kafi samay se apne webinars ke through, apne seminars ke through, that we have discussed that you have to come April 17 to March 18 is the time period for taking the eligibility for filing GSTR 9C. So GSTN has also clarified that turnover of the complete year from 1st of April 2017 to 31st of March 2018 has to be taken out for calculating the turnover. For example, if a taxpayer has a turnover of rupees 2.1 crores for the period April 17 to March 18 and a turnover of 1.9 crores for the period of 1st of July 2017 to March 18, then the taxpayer is required to file form 9C. GSTR 9 is to be filed by each and every taxable person. GSTR 9C is to be filed by the taxpayers whose aggregate turnover has been exceeded rupees 2 crores in a financial year. Financial year to be counted as April to March. Some are getting error. Second point says the user is getting error message while using their Excel version. Obviously, GSTR 9C agar aap file karna cha rahe hain, better to use the offline utility, sir. Hamari second PPT mein, we will discuss the GSTR 9C ki offline utility ko aapko kaise use karna hai. Because somehow someone are facing GSTR 9 is very easy to file, but somehow GSTR 9C mein you are seeing a problem ki wo file nahi ho raha hai ya kuch bhi uske andar error show ho rahe. So you also advise to use the Microsoft Excel version which is higher than the 2007 while preparing your form GSTR 9C. Third issue ye aa raha hai jo GSTN ne clarify kiya, membership number of the chartered accountant or the cost accountant. Somewhere kisi chartered accountant ki membership number is 092487, for example. I can say the CA is putting 092487, but the GSTN has been clarified that you forget about the zero word, zero numeric before your membership number, which will start from 1 to 9 itself. So while filing the Part B of form GSTR 9C, auditor are advised to give the membership number without prefacing zero in their membership number. If the membership number is say 016, then the auditor should enter the 16 figure by eliminating the zero part. Now, the second issue, which is clarified by the GSTN. The first issue was जो आप सभी के questions के अंदर आ चुका है और ये हम discuss भी करेंगे अपने आने वाले PPT की slides के through कि sir 2A में और 3B में differences आ रहे हैं, उसको कैसे resolve करें. मैं example लेके चलता हूँ, sir 2A में ज़्यादा है और 3B में कम है. It means some ITC is available to me but not availed mine. The second case would be the some ITC which is available to me but ineligible to me, right sir? Ab main iska reverse case karta hu. 3b is greater than 2a. Mostly cases aise aa rahe hain ki sir 2a mein mera kam aa raha hai, 3b mein mera zyada hai. What's the difference might be? So there can be one difference is that the supplier has not uploaded their GSTR1, thereby not reflecting in your 2a. Sir 2a ka jab main calculation kar raha hu, consolidated file bana raha hu, usme total aa raha hai 100, but Table 8A of GSTR 9, आपके सामने GSTR 9 का फॉर्मेट होना चाहिए.
table 8A of GSTR9 that picks the information as rupees 80. ये वो केसेस हो सकते हैं. देखिएगा आपके 2A के अंदर जो फिगर्स आ रही होगी वो सप्लायर के पार्ट पे सबमिट स्टेटस की आ रही होगी, फिल्ड स्टेटस की आ रही होगी, ये सेव स्टेटस की भी आ रही होगी. बट टेबल 8A ऑफ GSTR9 इज टेलिंग अबाउट द फिगर विच इज फाइल्ड बाय योर सप्लायर ओनली. देयर माइट बी डिफरेंस. आपके सप्लायर ने रिटर्न फाइल नहीं करी, सबमिट करी या सेव करा तो आपके 2A में रिफ्लेक्ट कर जाएगा. बट टेबल 8A ऑफ GSTR9 में तभी रिफ्लेक्ट करेगा जब आपका सप्लायर रिटर्न फाइल करेगा. So figures in 2A are the auto-populated based on the files saved and submitted from GSTR1 of the supplier taxpayer. But the figure in table 8A of GSTR9 are the auto-populated only on the basis of the filed form GSTR1 by the supplier taxpayer. In this case, the form GSTR1 is not filed by your supplier, then the credit related to those invoices will not appear in 8A of your form GSTR9. That I can show. Second case is mein kya hoga? Key place of supply provision. There are many other cases that the place of supply is not, ITC is not available to me. For example, I can say I'm in Delhi. Main aapke yahan Bombay gaya, audit karne ke liye gaya, wahan hotel mein ruka, that hotel wala charge CGST and SGST, which is the CGST of Maharashtra, SGST of Maharashtra. If I am taking a registration in Delhi only, this ITC is not being available to me. It's available to me, but not can't availed by me. Ye aapke 2A mein to reflect kar jayega, but it is not to be considered in your 8A of GSTR. There might be difference. Third case kya hoga? Jo bhi data aapke 8A mein aa raha hai of your GSTR9 is as on date of 1st of May 2019 only. अगर आपके सप्लायर ने रिटर्न फाइल करी होगी 1st of May के बाद, then the data is not being updated or available on your 8A of GSTR9. सर अब इसका क्या करें? अगर आपके से हमने GSTR9 का फॉर्म होगा, that says 8A is a 2A वाला ITC, 8B and 8C is a 3B वाला ITC of 17-18. अगर मैं कहता हूं कि 8A minus 8B minus 8C, that comes to my 8D. अब 8D की bifurcation मुझे करनी है. ये 8D अगर positive होगा, तब आपकी bifurcation आपकी 8E और 8F में होगी. If you have your GSTR9 का form. I am again repeating, 8A is a 2A वाला ITC, which is auto-populated in your GSTR9. 8B is a 3B ITC. 8C is the 3B wala ITC of your 17-18 taken in 18-19. So I can say 8A minus 8B minus 8C, if the figure is positive, it means 2A is greater than 3B. If a 2A is greater than 3B, it means some of the ITC is available to me but not availed by me, is to be reported under table 8E. Right? Similarly, 8F में भी हम रिपोर्ट करेंगे. बट अब इसका रिवर्स केस करते हैं कि मेरा 3B में ITC ज्यादा है और 2A में कम है. डिस्क्लोज दिस ओनली. देयर इज अ यू कैन मेंटेन अ रिकंसिलेशन ऑफ इट, बट नथिंग हैज बीन रिपोर्टेड इन एडिशन टू दिस फॉर्म. कि सर मेरे सप्लायर ने अपलोड नहीं किया तो मैं क्या करूं? तो आपको 16-17-18 की कंडीशन देखनी है. अगर रिवर्सल करना तो रिवर्सल आप टेबल नंबर 7 में कर देंगे, रिवर्सल नहीं करना तो एज इट इज उसको वहीं पे छोड़ देंगे. ठीक है जी. एक और केस सामने आया, इसके अंदर जीएसटी ने क्लेरिफाई किया कि जैसे मैं प्रोसीड टू फाइल बटन कर रहा हूं सर, वो एक्टिव नहीं हो रहा. सो दे हैव रिजॉल्व इट. जैसे आप पीडीएफ फाइल डाउनलोड करेंगे, ड्राफ्ट पीडीएफ फाइल डाउनलोड करेंगे GSTR9 की, प्रोसीड टू फाइल बटन इज बीइंग इनेबल. जैसे प्रोसीड टू फाइल बटन करेंगे, then your data has been submitted and data has been filed. These both are the clarification is being issued by the GSTN yesterday. Ek aur cheez samne aa rahi hai, jaise iske andar point number e mein, the figure in table 8A of GSTR9 do not contain ITC for the period during which recipient taxpayer was under the composition scheme. Obviously baat hai, jis period uske composition scheme mein hoga, wo ITC uske GSTR9 में रिफ्लेक्ट नहीं करेगा.
So proceed on next. Now we are moving on our next page. Question start करते हैं और उसके resolveness देखते हैं. As the SSC is an offer composition scheme during the financial year, do they need to file both GSTR9 and GSTR9A? इसमें एक example लेके चलते हैं. So first three period is related to the VAT period, the April to June. Next period is related to the I can say composition scheme of next 3 months. Then from October to March, the taxpayer has been opt out from composition to regular person. It means यहाँ पे क्या possibility है इस पूरे 12 महीने के अंदर अगर मैं calculate करूँगा, first 3 months is the VAT period, next 3 months is the composition period, next 6 months is the other than composition period. अब इस taxable person को first 3 months of the GST उसको 9A file करनी होगी और next 6 months उसको करनी होगी 9. अगर पूरे साल में पूरे 12 महीने में अगर उसका turnover cross करता है 2 crores of rupees then उसको 9C भी file करना होगा. But 9C के अंदर आपको RICO करना है GST या 9 का और आपकी other than composition की sale का. So answer is, it seems that the registered taxable person needs to file annual return in GSTR9 for the first part of the financial year as a regular taxpayer and also from GSTR9A for the second part for the financial year as a composition taxable person. Next question, jo aa raha hai, practical difficulty aa rahi hai. I failed to file my return for 6 months. Ek taxable person hai, usse 6 mahine se return file nahi kari, uska registration ho gaya cancel. Department ne usse registration kar diya cancel. क्या उसको भी एनुअल रिटर्न फाइल करनी होगी? यस, द गवर्नमेंट हैज इनेबल्ड द रिवोकेशन फॉर कैंसिलेशन फॉर रिवोकेशन ऑफ कैंसिलेशन फॉर रजिस्ट्रेशन. हेंस इन सच केसेस यू शुड अप्लाई फॉर रिवोकेशन एंड रेगुलराइज योर पीरियोडिकल रिटर्न्स दैट इज नॉट फाइल्ड टिल डेट. फाइल इट एंड फाइल द एनुअल रिटर्न आल्सो. नाउ मूविंग टू सम मोर केसेस रिलेटेड टू द आउटवर्ड सप्लाई. एक हम एक्सेल ओपन कर लेते हैं. Let us discuss in our Excel. See, हमारे सामने क्वेश्चन क्या है? If any supply has not been reported in form GSTR3B up to the due date of the March 2019 and also in form GSTR1 also, it means मैंने अपने GSTR3B में और GSTR1 में मैंने अपनी supply को record नहीं किया, तो मैं उसको कहाँ record करूँ? एक हम case लेते हैं अपने Excel के अंदर ही. See, this is the GSTR
3B of 2017-18, ठीक है जी। सेकेंड में एक ले लेता हूं जीएसटी 3B ऑफ 2018-19। अगर आपके सामने जीएसटी 9 का फॉर्म होगा, दैट सेज, अगर उसके पूरे फ्लो को अगर हम समझे, वो कहता है कि 3B 2017-18 की इंफॉर्मेशन आपको टेबल नंबर 4 और टेबल नंबर 9 में ले जाओ, राइट सर। GSTR 3B 2017-18, you have to bifurcate it. अब देखिएगा यहाँ books भी है, books, और books की हम बात कर रहे हैं 2017-18 की। आगे बढ़ते हैं, GSTR यहां पे मैं ले लेता हूं GSTR 1 ऑफ 2017-18। दिस इज द केस, कहता है कि ये आपका GSTR 9 का फॉर्म है, वो ये कहता है, इसको मैं मर्ज कर लेता हूं। व्हाट्स द डेटा फ्लो इज, इस बात से हम समझेंगे। GSTR 3B 2017-18 के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन गई, यू हैव टू पुट इन योर टेबल नंबर 4, टेबल नंबर 5, टेबल नंबर 9, एज द केस में भी। तो मैं लेके चलता हूं 5 को छोड़ देता हूं, एक बार एक्सपोर्ट के केस में हम नॉर्मल केस लेके चलते हैं, टेबल नंबर 4 एंड टेबल नंबर 9 इज द केस। फिर कहता है कि आपने अगर GSTR 3B 18-19 में लिया, GSTR 3B 18-19 में लिया, तो टेबल नंबर 10, टेबल नंबर 11 और टेबल नंबर 14 में जाकर के उसको ले, दिस इज द केस, ठीक है जी। फिर कहता है, ये तो वो केसेस हो गए कि अगर आपने 17-18 में लिया तो टेबल नंबर 4 और 9 में ले जाओ GSTR 9 के। ये हम GSTR 9 के बारे में बात कर रहे हैं, GSTR 9 एंड GSTR 9। साथ के साथ कहता है कि अगर आपने 3B के 17-18 में कुछ नहीं लिया, अगर आपने 3B के 17-18 में कुछ नहीं लिया, तो ना 17-18 में लिया ना 18-19 में लिया। एक एग्जांपल लेके चलते हैं कि 100 रुपीज बुक्स में GSTR 1 में 100 है, 3B में मैंने लिया 90 यहां पे और 10 में लिया यहां पे, तो मैं उसको कहां कहां ले जाऊं, मैं उसको कहां ले जाऊं, मैं यहां पे बनाता हूं GSTR 9। कहता है इसको आप कहां ले जाओ, इसको आप टेबल नंबर 4 में आपको 90 रुपीज लेके जाने हैं, टेबल नंबर 4 और टेबल नंबर 9 में लेके जाने हैं 90 रुपीज, और साथ के साथ टेबल नंबर 4 में लेके जाने हैं, टेबल नंबर 4 टेबल 9 में लेके जाने हैं 90 रुपीज, और साथ के साथ टेबल नंबर 10 या 11 साथ में 14 में लेके जाने 10 रुपीज। ये क्यों है, ऐसा क्यों हुआ है? तो सबसे पहले हम क्या देखेंगे कि GSTR 3B 17-18 और GSTR 3B 18-19 को हम उठा लेते हैं, यहां से हम यहां ले लेते हैं, हम उस चीज पे जाते ही नहीं है। अब देखिएगा, अगर मैंने GSTR 3B के 17-18 में लिया तो टेबल नंबर 4 और 9 में जाएगा, GSTR 3B के 18-19 में लिया तो वो 10, 11 और 14 में जाएगा, इतना हम समझेंगे। अगर मैंने पे ही नहीं किया तो 4 और 9 में जाएगा, ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि DRC03 में जाकर के उसको पे करना पड़ेगा, 10, 11, 14 से DRC03 नहीं बनेगा, 4, 9, 9 से आपका DRC03 बनेगा। दिस द केस, एक एक पीपीटी लेते हैं और इसको सॉल्व करते हुए चलते हैं। इफ एनी सप्लाई हैज नॉट बीन रिपोर्टेड, मैंने कहीं रिपोर्ट नहीं किया,
सर मैंने ना वन में रिपोर्ट किया ना थ्री बी में रिपोर्ट किया, पर मुझे रिपोर्ट करना पड़ेगा बिकॉज GSTR9 इज द कंसोलिडेटेड समरी ऑफ द एक्चुअल सप्लाई इज बीइंग मेड ड्यूरिंग द 2017-18. अगर मैंने कहीं नहीं लिया आपको पे करना पड़ेगा. पे आपका 10 और 14 से नहीं होगा, आपको पे 4 और 9 से ही करना पड़ेगा. इसलिए आपको कहां लेके जाना पड़ेगा, 4 और 9 में लेके जाना पड़ेगा. राइट सर. यस, एडिशनल लायबिलिटी अकाउंटेड इन द बुक्स ऑल्सो नॉट डिस्क्लोज इन जीएसटी रिटर्न कैन बी डिस्क्लोज इन द एनुअल रिटर्न ऑफ पार्ट 2. द टैक्स लायबिलिटी देयर ऑन मे बी डिस्चार्ज टू डीआरसी 03. देयर इज अ मिसमैच बिटवीन टर्नओवर रिपोर्टेड इन द फॉर्म GSTR 1 एंड GSTR 3B एंड द बुक्स ऑफ अकाउंट. हाउ टू मेक एडजस्टमेंट सेम एज इट इज. अगर 100 रुपए बुक्स में है और मैंने 90 रुपीज 3B 17-18 में लिए और 10 रुपए 18-19 में लिए, तो जितने भी मैंने 17-18 के 3B में लिए वो कहां चले जाएंगे, सब 4 और 9 में चले जाएंगे. बस इतना आपको ध्यान रखना. अगर मैंने 18-19 में लिए तो 10-11-14 में चले जाएंगे. मैंने इंक्रीज किया है तो 10 और 14 में चला जाएगा. मैंने डिक्रीज किया है तो 11 और 14 में चला जाएगा. मैंने अगर पे ही नहीं किया तो 4 और 9 में चला जाएगा. दिस इज द क्रक्स ऑफ GSTR 3B का आउटवर्ड सप्लाई. इससे बाहर आपका GSTR 9 का आउटवर्ड सप्लाई का फ्लो नहीं है. देन यू हैव टू चेक कि मेरे 3B 17-18 में क्या गया और 18-19 में क्या गया. अब आप कहोगे सर जो टेबल नंबर 4 है दैट इज आस्किंग अबाउट द B2C, B2B एंड RCM. ये आप कहोगे कि इसको कैसे क्लासिफाई करें. आप क्या करोगे, आप क्या करोगे, सबसे पहले देखोगे कि मेरे 3B 17-18 में क्या गया. जो भी 3B 17-18 में क्या वो आप ले लोगे टेबल नंबर 4 और 9. अब मान लीजिए आपके 100 रुपीज बुक्स में है, 100 रुपीज 1 में है, 90 रुपीज 3B के 17-18 में है. Then you have to bifurcate 100 or 90. से यहाँ पे bifurcation तो मुझे 90 की करनी पड़ेगी. इस 90 में 5 रुपए मेरा RCM है, B2C मेरा 10 रुपए है, बाकी मेरा क्या होगा 85, मेरा क्या होगा B2. You have to bifurcate your table number 4 into the data paid in 3B of 2017-18 into GSTR 1 of 2017-18. तो फ्लो क्या बना, GSTR 9 के लिए जो मेरा टेबल नंबर 4 है उसके लिए मुझे GSTR 3B देखना पड़ेगा 2017 और 18 का. उसके बाद मुझे अपनी GSTR 1 देखनी पड़ेगी 2017 और 18 की, और उसकी करनी पड़ेगी मुझको bifurcation. दिस इज द केस. GSTR 9 का टेबल नंबर 10 और 11 से मैं निकालूंगा, कैसे निकालूंगा, GSTR 3B ऑफ 2017-18 नहीं 2018 और 19. बस क्योंकि अब टेबल नंबर 10 में वो 1 वाली बाइफर्केशन नहीं मांग रहा जो मुझे टेबल नंबर 4 में देनी है. मैं एग्जांपल लेके चलता हूं अगेन. मेरे 100 रुपए बुक्स में है, 1 में मैं लेके गया 150 और 3B में ले गया 120, ठीक है जी, और 120 में यहां पे लेके गया. अब इस केसेस में आपका आंसर क्या होगा. एक्चुअली अब इस केसेस में देखिएगा क्या होगा, टेबल नंबर 4 और टेबल नंबर 9 में जाएगा इस केसेस में आपका 100. क्यों, ओ सॉरी 100 कह रहा हूं, 120, क्योंकि डेटा जो आपका 3B में गया वही जाएगा. टेबल नंबर अगर इंक्रीज होता मुझे अब क्या करना है, 120 से 100 पे लेके आना. अगर 100 से 120 पे जाता तो टेबल नंबर 10 पे ले जाता. अगर अब मुझे क्या करना है, 120 से 100 पे लेके जाना है, तो अब मुझे मैं क्या करूं, अब मुझे अब ये क्या करना है, टेबल नंबर 4 और 9 में 120 आया, अब टेबल नंबर मैं क्या करूंगा, टेबल नंबर 11 में मैं इसको लेके जाऊंगा 20 रुपीज. अब जाकर के मेरा ये क्या हो जाएगा, 120 माइनस 20 इक्वल्स टू
दिस प्लस दिस इक्वल्स टू मेरी क्या आ गई बुक्स. जब आपके पास अगर GSTR9 का ऑनलाइन पोर्टल है वहां पे जाकर के आपको टोटल टर्नओवर दिखाई देगा, आपको टोटल टर्नओवर दिखाई देगा कहां, जहां आपका टेबल नंबर 10, 11, 12, 13 है, 13 के नीचे देखेंगे आपको टोटल टर्नओवर दिखाई देगा. ये टोटल टर्नओवर आपको आपकी बुक से मैच करना पड़ेगा. अगर मैंने कम लिया तो अगर मैंने 3B17-18 में कम लिया और 3B18-19 में जाके इसको सेटल कर दिया तो दोनों मैच हो जाएंगे. अगर 3B में ही ज्यादा लिया तो ज्यादा लेकर के मैं क्या करूंगा, टेबल नंबर पार्ट 5 में ले जाकर के उसको लेस कर दूंगा. अगर मैंने लिया ही नहीं तो टेबल नंबर 409 के थ्रू उसको मैं पे कर दूंगा. दिस इज द केस. सो एनुअल रिटर्न इज रिक्वायर्ड टू बी प्रिपेयर्ड एज पर सप्लाई मेड बाय द रजिस्टर्ड पर्सन कंसर्न ड्यूरिंग द फाइनेंशियल ईयर एंड कन्वर्ट इन देयर बुक्स ऑफ अकाउंट. There could be possibility of some of the supply omitted from the reporting 1 or 3B. However, we have to file as per point no next point. Outward supply reported in form GST or 3B but not reported in 1. It means, मैंने 3B में ले ली, 1 में नहीं ली. I have to report it as per the 3B. Second case, outward supply reported in form GST or 1 but not reported in form GST or 3B up to March only. मैंने उसको रिकॉर्ड नहीं किया 3B में तो मैं क्या करूंगा, DRC 03 के उसको पे कर. देयर इज अ व्यू दैट एनुअल रिटर्न शुड बी प्रिपेयर्ड बेस्ड ऑन द बुक्स ऑफ अकाउंट एंश्योरिंग करेक्ट सप्लाईज इररेस्पेक्टिव ऑफ द सप्लाई रिपोर्टेड इन 1 और 3B. क्या ये सही है? बिकॉज सही है. सो द टैक्स पेयर रिक्वायर्ड टू डिस्क्लोज ऑल डिटेल्स करेक्टली इन GSTR 1 and 3B. हाउएवर देयर कुड बी पॉसिबिलिटी ऑफ एरर ओमिशन If such errors are detected by the registered person himself before filing of the annual return, then it is suggested to disclose the correct values of the supply through their GSTR9. This could be the last opportunity for the taxpayer to make the correct disclosure to the government. Annual return should be prepared as per the books of account. Does it mean that all outward supply should be reported in part 2 only? This is nothing the case. See this table. मैंने अपने GSTR 1 में रिपोर्ट कर दी और 3B में भी रिपोर्ट कर दी तो वो 409 में चला गया. GSTR 3B हम 17-18 की बात कर रहे हैं और 1 17-18 की बात कर रहे हैं. आपके सामने नेक्स्ट टू कॉलम 3B 17-18 में और 1 17-18 में रिकॉर्ड कर दी तो आप टेबल नंबर 409 में ले जाओगे. अगर मैंने 18-19 में ही दोनों रिकॉर्ड करी तो टेबल नंबर 10 और 14 में ले जाओगे. अगर मैंने GSTR 1 17-18 में करी और मैंने अपने 3B 18-19 में दिखाई तो मैं कहां ले जाऊंगा, 3B देखेंगे सब. 3B में मैंने कहां ली, 18-19 में ली तो वो टेबल नंबर 10 और 14 में चली जाएगी. फोर्थ केस में मैंने नहीं ली तो 409 में जाकर के उसको पे करना पड़ेगा. फिफ्थ केस में मैंने नहीं ली तो 409 में ही ले जाना पड़ेगा. सिक्स्थ केसेस में मैंने 18-19 में ली तो वो 10 और 14 में ले जाऊंगा एज द केस मे बी. इन सच अ केस वेयर लायबिलिटी remain unpaid when such liability needs to be manually added in GSTR 9 and paid through DRC 03, it is important to note that tax payable column in table number 9 has been left editable by the portal in the offline unit. Next question, moving on. What if the supply was made in the year 2017-18 but invoice has been raised towards such supply in the year 2018? It means कि एक ऐसी सप्लाई 17-18 की बट इनवॉइस मैंने 18-19 में रिकॉर्ड किया. इट मीन्स मैंने उसको डिले किया उस इनवॉइस को तो मेरी देखिएगा 18-19 में रिकॉर्ड हुआ ना वो इनवॉइस तो 17-18 में वो रिकॉर्ड नहीं होगा. तो एज द इनवॉइस हैज बीन रेज्ड इन द फाइनेंशियल ईयर 2018-19 सच सप्लाई इज रिपोर्टेड इन द एनुअल रिटर्न ऑफ 2018-19 इंस्टेड ऑफ 17-18. हाउएवर द सप्लायर मे बी लायबल टू इंटरेस्ट फॉर डिले in payment or tax on account of delay in raising of the invoice. ये कुछ सवाल है. SEZ unit has been supplied. ये केस आया सामने कि 9 में डिफिकल्टी आ रही है. SEZ unit has supplied the goods to DTA unit. ठीक है जी. How it should be reported in the annual return? देखिएगा, जो SEZ supply कर रही है DTA को, वो GSTR 1
जो एसईजेड सप्लाई करती है वो उसमें रिकॉर्ड नहीं होता. सो अगर उसमें रिकॉर्ड नहीं होता सो इंस्टीट इज रिपोर्टेड बाय डीटीई यूनिट एज अ इंपोर्ट. ठीक है जी, एक बार रीड कर लेते हैं क्या कहता है. सप्लाई बाय एसईजेड टू डीटीए इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी डिस्क्लोजिंग जीएसटीआर1 बाय द एसईजेड. इंस्टीट इट इज रिपोर्टेड बाय द डीटीए एज अ इंपोर्ट फ्रॉम एसईजेड अगेंस्ट द बिल ऑफ एंट्री. सो दिस इज डजंट फॉर्म पार्ट ऑफ द टर्नओवर ऑफ द एसईजेड यूनिट. इट इज नॉट रिक्वायर्ड टू बी डिस्क्लोजिंग जीएसटीआर9 टू बी फिल्ड बाय द एसईजेड. दिस इज द केस. टर्म नॉन जीएसटी सप्लाई हैज बीन डिफाइंड नॉट बीन डिफाइंड अंडर द लॉ. सो व्हाट इज टू बी इंक्लूडेड देयर. Could details reported in this table be different from the detail furnished in periodical item? देखिएगा, non-GST supply हम कह सकते हैं alcoholic liquor from human consumption, petroleum, crude prices, crude oil, HSD, high speed diesel, motor spirit, commonly known as petrol, natural gas, ATF. These are the cases are the non-GST supply. जो schedule 3 item है, this is the मे नॉट बी सेड दैट दिस इज द नॉन जीएसटी सप्लाई. वो नो जीएसटी सप्लाई है. सो हाउएवर आपको बहुत ही ध्यान से टेबल नंबर 5D एग्जाम सप्लाई 5E एंड 5F का करेक्टली डिस्क्लोजर करना पड़ेगा. अदरवाइज जो टेबल 6 के अंदर जो आप बाइफर्केशन कर रहे हो ना इनपुट इनपुट सर्विस और कैपिटल गुड्स का, उसका फ्लो जब रिवर्सल होगा वो इस टेबल नंबर 5 के थ्रू रिवर्सल करना पड़ेगा आपको 42-43 का. So, बहुत ही ध्यान से उसका डिस्क्लोजर हमें करना जरूरी है. However, instructions to table number 5D, 5E, 5F require disclosure of no supply transactions also. There could be the following approach. Disclose such no supply transaction pertaining to last year till March of the succeeding financial year accordingly in table number F of the 5F of the GSTR9. अगर हमने रिकॉर्ड नहीं किया तो यहाँ पे भी हमको रिकॉर्ड करना होगा. एक और सवाल कि सम अमाउंट हैज बीन रिकवर्ड एज अ प्योर एजेंट, क्या उसको मुझे डिस्क्लोज करना पड़ेगा? क्या ये मैं GSTR1 में देता था? इसको हमें देखना पड़ेगा. क्या मैं GSTR1 में देता था? जी नहीं. सो अमाउंट रिकवर्ड एज अ प्योर एजेंट इज एक्सक्लूडेड फ्रॉम द वैल्यूएशन अंडर सेक्शन 15 रेडवे रूल 33. इट इज नॉट शोन इन द पीरियोडिकल GSTR1 ऑल्सो अकॉर्डिंगली दे मे नॉट बी डिस्क्लोज द रिक्वायरमेंट ऑफ द सेम इन द एनुअल रिटर्न. अगर ट्रांजेक्शन रूट करी जाती है बैलेंस शीट के थ्रू देर विल बी नो डिस्क्लोजर इन GSTR9 CO. हाउएवर अगर मैं इसको टर्नओवर एज पर बुक्स ऑफ अकाउंट करके ले जाता हूं तो उसका रिकॉन्सिलेशन मुझे देना पड़ेगा 9C के अंदर, बट 9 में इसकी ट्रांजेक्शन नहीं हो. हाई सी सेल भी ऐसी है. इट्स अ शेड्यूल 3 आइटम. वेदर द स्टॉक डिटेल्स हैव टू बी रिपोर्टेड, देखिएगा एक्चुअली क्या है, क्लाइंट्स को निकालना पड़ेगा जो मेरे गुड्स लॉस्ट हैं, स्टॉलन हैं या सैंपल के थ्रू भेजे. ठीक है, और इसको मुझे रिवर्सल भी करना था अपनी मंथली रिटर्न्स के अंदर. अगर नहीं किया तो मुझे आपका पार्ट 3 के अंदर इसका रिवर्सल करना होगा. ये टेबल नंबर 4E में चला जाएगा. डीम एक्सपोर्ट्स नेक्स्ट क्वेश्चन. इफ यू हैव ओवरवैल्यूड माई सेल्फ for the 17-18 and amended those value in 18-19, where can I enter this information in 9? आपको अब इसे टेबल नंबर 11 के थ्रू रिपोर्ट करना पड़ेगा अगर ये मैंने 18-19 में जाकर के अमेंड किया और 18-19 में जाकर के उसकी पेमेंट करी है. ईयर एंड डिस्काउंट. ईयर एंड डिस्काउंट हैज बीन गिवन टू द डिस्ट्रीब्यूटर फॉर अचीवमेंट ऑफ द टारगेट. सच एक्सपेंसेस हैव बीन शोन एज अ सेल्स एंड मार्केटिंग एक्सपेंसेस, वेदर देयर इज अ नीड फॉर रिपोर्टिंग. एक्चुअली इसके ऊपर अगर देखना पड़ेगा इसके ऊपर जीएसटी इम्प्लीकेशन है या नहीं, क्या ये फाइनेंशियल डिस्काउंट है या नहीं. सो इफ द डिस्काउंट हैज बीन गिवन इन अकॉर्डेंस विद एग्रीमेंट एग्जिस्ट ऑन द डेट ऑफ द सप्लाई ऑन विच एडजस्टमेंट इज देयर अंडर सेक्शन 15 द क्रेडिट नोट मे बी इशू अंडर सेक्शन 34. अगर क्रेडिट नोट है तो क्रेडिट नोट डिस्क्लोज करना पड़ेगा और उसको रिकॉर्ड करना पड़ेगा. और अगर डिस्काउंट मैंने इशू किया है विच इज नॉट इन अकॉर्डेंस विद सेक्शन 15 देयर इज नो जीएसटी इम्प्लीकेशन. Hence, no required to disclose under the GSTR9. हाँ, एक और सवाल. Invoice मैंने issue किया था service tax regime में, जब tax का rate 14% था. Credit note मैंने issue किया GST regime में, जब tax का rate 18% था. अब मैं इस credit note को कैसे show करूँ? Section 142(1) देखना पड़ेगा. Also, Section 142 of the CGST Act, credit note issue for the downward revision of the prices shall be deemed to have been issued in respect of the outward supply made under the GST Act. और सच क्रेडिट नोट को मुझे ले जाना पड़ेगा 4I के अंदर.
Sale return from B2B would be considered as an output supply transaction and liable for GST. That has to be checked under 142.1. अब ITC करने से पहले मैं एक एक्सेल शीट आपसे और शेयर करना चाहूंगा. See, this is my output supply. This is the month, financial year, turnover, month, financial year, turnover, IGST, CGST, SGST, and GST total. This is the total as per the books. Okay? सबसे पहले हमने किया. This is the total as per the books. It means 1,14,71,756 is the sale as per the books. Jiske upar IGST is 2,01,421. Jiske upar CGST 1,89,925. Similar is the SGST. Right? Iski main reconciliation banaunga as per portal. Ye main baat kar raha hu 3B ki. Turnover as per GSTR 3B portal. IGST as per portal, CGST as per portal, SGST as per portal, and the GST total as per the portal. There might be difference between these. Iska matlab kya hua? Dekhega. 1,14,71,756 ki sale meri as per books hai. But maine record kitna kiya? 99 lakhs in my 3B. It means I have reported less. मैंने उसको कम रिपोर्ट किया. कम रिपोर्ट किया तो मेरी पॉजिटिव फिगर आ जाएगी. एक्सेस रिपोर्ट किया तो मेरी नेगेटिव फिगर आ जाएगी. अब इस केस में क्या है कि 1,533,924.67 की टर्नओवर मैंने लेस रिकॉर्ड करी 3B पोर्टल पे. और ये जो टैक्सेस है ये मैंने एक्सेस रिपोर्ट कर दिए. दिखाऊं, देखिएगा, टोटल टैक्सेस 5,81,000. मैंने कितना किया 583. इट मींस एक्सेस आई हैव रिपोर्टेड कितना 1743.58 मैंने एक्सेस रिपोर्ट किया. अगर मैंने एक्सेस रिपोर्ट किया 3B का 17-18 में, अब इसकी इंप्लीकेशंस देखते हैं क्या होगी. मैंने जो GSTR 9 करनी है और टेबल नंबर 4 है वो एज पर बुक्स लेके जाऊं. इसको मैं थोड़ा और शॉर्ट कर देता हूं ताकि देखने में और इजी हो. देखिएगा, मैंने आपसे अभी सवाल पूछा था कि जो मैं टेबल नंबर 4 ऑफ GSTR 9 लेके जाऊंगा वो एज पर बुक्स लेके जाऊंगा या एज पर पोर्टल लेके जाऊंगा. देखिएगा, आपके सामने एक ब्लैक कॉलम है जिसके लेफ्ट साइड में 3B एज पर बुक्स है और राइट साइड में 3B एज पर पोर्टल है. अब आप मुझे बताएंगे कि मैं टेबल नंबर 4 ऑफ GSTR 9 में क्या लेके जाऊंगा. जो फॉर्म 9 कहता है वो कहता है कि टेबल नंबर 4 और 5 में, 4 ले लेते हैं पहले, टेबल नंबर 4 में वो इंफॉर्मेशन जाएगी जो आपकी 3B 2017-18 में गई है, पोर्टल पे जो गई है. इट मींस मुझे क्या लेना पड़ेगा, 19,37,831 को रिपोर्ट करना. सर, अब आप क्या कहोगे, 1,14,071,756 रुपए का क्या होगा. सबसे पहली बात कि इसको मैं कहां रिकॉर्ड करूंगा, टेबल नंबर 4 में जाकर के रिकॉर्ड कर दूंगा. मैंने 3B पोर्टल पे कितना लिया, एज पर 3B पोर्टल की ही लिखवाऊंगा और वो टेबल नंबर 4 और GSTR 9 में ले जाऊंगा. अब देखिएगा, इस टेबल नंबर 4 के अंदर ये मेरी आउटवर्ड सप्लाई है 3B की. इसके अंदर क्या होगा, इसके अंदर RCM भी होगा, इसके अंदर B2C भी होगा, इसके अंदर B2B भी होगा. इन सबका टोटल होगा ये 99 लाख. RCM की टर्नओवर होगी इसके अंदर, B2C की टर्नओवर होगी, B2B की टर्नओवर होगी. फॉर एग्जांपल आई कैन से, अब
सबसे पहले मैं क्या करूंगा, सबसे पहले मैं आरसीएम की टर्नओवर निकालूंगा। मैंने एक आरसीएम की शीट अलग से बना रखी। ये आरसीएम की शीट क्या कहती है? ये आरसीएम की शीट कहती है कि टोटल टर्नओवर आरसीएम का 75,490 है, जिसके ऊपर टैक्स इतना बना, ठीक है जी, एज पर बुक्स। देखिएगा एज पर बुक्स। अब मैंने अपने 3B17-18 में कितना रिकॉर्ड किया, बहुत ही ध्यान से देखेंगे प्लीज। थ्री बी एज पर पोर्टल पे आरसीएम गया 59,500, बट एक्चुअल कितना है 75। इट मींस मुझे 75,498 के ऊपर आरसीएम पे करना था, मैंने 59,500 के ऊपर आरसीएम पे किया। इट मींस बैलेंस कितना बचा, 59,998 मैंने अभी तक पे नहीं की। दिस द फ्रेश केस, मैंने पे नहीं की। अगेन जैसे हमने आउटपुट की शीट में निकाला था कि मैंने 3B पोर्टल पे कितना पे किया, मैंने 3B पोर्टल पे कितना पे किया, मैं यहां से निकालू, ठीक है। सिमिलरली मैं आरसीएम पे जाऊंगा, मैंने पोर्टल पे कितना पे किया, यहां से मैं वो निकालू, ठीक है। अब आ जाओ इनपुट की बात। ये टेबल नंबर 4 में गया, ये टेबल नंबर 4G में गया। अब बारी बात इनपुट की, देखिएगा एज पर बुक्स मेरा टोटल ITC कितना है 563, बट एज पर पोर्टल कितना है 560,000। अब आप ओपन करेंगे अपना टेबल नंबर 6A। टेबल नंबर 6A टेबल नंबर 6A कहता है कि 3B वाला ITC ऑटो पॉपुलेटेड हो रहा है, और वो कितना हो रहा होगा इस केसेस में, 560,763। अब आप कहोगे टेबल नंबर 6B, 6C, 6D, 6E, ये बाइफरकेशन मुझे 560 के हिसाब से देनी है, ये 563 के हिसाब से देनी है। आपको मैं बताना चाहूंगा, अगेन आई एम रिपीटिंग, जैसे मैंने कहा आपको आउटपुट के बारे में, आपको GSTR9 में टेबल नंबर 4 में क्या लेके जाना है, 5,83,000 लेके जाना है टैक्स। टर्नओवर कितना लेके जाना है, 99,37,000 लेके जाना है, इसका मतलब जो पोर्टल के 3B में गया। सिमिलरली आरसीएम में कितना लेके जाना है, जो पोर्टल के 3B17-18 में गया। इनपुट में कितना लेके जाना है, 560,763। अब हम फ्लो बनाते हैं आउटवर्ड के लिए। 3B17-18 में जो गया वो कहां जाएगा, टेबल नंबर 4 और टेबल नंबर 9 में जाएगा। आरसीएम के लिए जो मैंने 3B17-18 में पे किया वो कहां जाएगा, वो आपका टेबल नंबर 4G में जाएगा। मैं आपके साथ बनाता हुआ जा रहा हूं, आप प्लीज बनाएंगे। सिमिलरली ITC 3B17-18 में जो मैंने लिया 560,000 वो कहां जाएगा, वो टेबल नंबर 6 के अंदर, 6B, 6C, 6D के अंदर उसकी मैं कर दूंगा बाइफरकेशन। पर सर का यहां पे एक सवाल एक और आता है कि 5,63,000 की सर मैं बाइफरकेशन कर सकता हूं 6B में, पर 5,60,000 की बाइफरकेशन कैसे करूं? ये प्रैक्टिकल डिफिकल्टी आ रही होगी आपको। आपके बुक्स अकाउंट में ये 5,63,000 आपके स्क्रीन शेयर हो रही होगी, एक्सेल की स्क्रीन पे एक्सेल शेयर हो रहा है। ये जो 5,63,000 है, ये जो 5,63,000, आप कहोगे सर 5,63,000 की बाइफरकेशन में दे सकता हूं, इनपुट में, इनपुट सर्विसेज में और कैपिटल गुड्स में। मैं 5,60,000 की बाइफरकेशन कैसे दूं, क्योंकि मैंने जब अपनी 3B बनाई होगी उसके अंदर इसकी बाइफरकेशन तो मैंने नहीं दी थी। अब GSTR9 में आप मांग रहे हो कि 5,60,000 की आपको बाइफरकेशन देनी है,
तो क्या मैं 5,63,000 की दूं या 5,60,000 की दूं? सर आपको 5,60,000 की ही बाइफर्केशन मिलेगी। अब वो कैसे निकलेगी? सबसे पहले आप निकाल लोगे कैपिटल गुड्स। मैं मान के चलता हूं मैंने कैपिटल गुड्स का पूरा क्रेडिट ले लिया, ठीक है जी। फिर आप निकाल लोगे इनपुट सर्विसेस। आप क्या करोगे, 5,63,000 की लिस्ट निकालोगे। इस 5,63,000 में से कैपिटल गुड्स अलग कर दिया, इनपुट सर्विसेज अलग कर दिया, बाकी क्या बचा? इनपुट। अब सेम यही चीज मैं रिपीट करता हूं 5,60,000 में। जो आपने कैपिटल गुड्स निकाला, मैं मान के चलता हूं मैंने एज इट इज कैपिटल गुड्स का क्रेडिट ले लिया, राइट। मैंने इनपुट सर्विसेज निकाला तो मैं मान के चलता हूं मैंने इनपुट सर्विसेज का भी क्रेडिट ले लिया। अब बचा क्या? इनपुट। तो मैं क्या करूंगा, 5,60,000 में से कैपिटल गुड्स अलग, इनपुट सर्विसेज अलग, और बचा मेरा क्या? इनपुट। इसकी बाइफर्केशन मुझे क्या किसमें करनी है? इनपुट्स, ओ सॉरी, इनवर्ट सप्लाई रिसीव फ्रॉम रजिस्टर्ड डीलर, इनवर्ट सप्लाई रिसीव फ्रॉम अनरजिस्टर्ड डीलर आरसीएम वाला, इनवर्ट सप्लाई रिसीव फ्रॉम अनरजिस्टर्ड डीलर आरसीएम वाला। इसका मतलब 6:1 का जो बाइफर्केशन है वो 5,60,000 का है, उसकी बाइफर्केशन मुझे 6B, 6C और 6D में ले जाकर के करनी, राइट। अब बारी यहां पे सर। अब सर यहां पे तो मैंने बुक्स के अंदर 1,14,00,000 रुपए आ रही है, पर मेरे 3B के अंदर 99,00,000 है। आपने तो टेबल नंबर 4 के अंदर तो 99,00,000 ले ली, बाकी की फिगर मैं कहां लेके जाऊं? 15,33,000, ये बाकी की फिगर आपको लेके जानी पड़ेगी सर टेबल नंबर 10 और टेबल नंबर 40। अगर इंक्रीज है तो टेबल नंबर 10 में, अगर डिक्रीज है तो टेबल नंबर 11 में आपको लेके जानी है। सिमिलर इज अ केस मे बी, मैंने यहां पे एक्सेस आईटीसी ले लिया, आईटीसी कह रहा हूं, मैंने यहां पे एक्सेस आउटवर्ड का टैक्स ले लिया, तो मैं क्या करूंगा? टेबल नंबर 11 में लेके जाऊंगा इसको, टेबल नंबर 11 में। ये भी टेबल नंबर 11 में, टेबल नंबर 11 में, टेबल नंबर 11, टेबल नंबर 11, टेबल नंबर 11। अब मैं आपको अपनी एक और शीट दिखाना चाहूंगा एक्सेल की। सी दिस, जरा इसको समझेंगे। सबसे पहले मैंने ये शीट बनाई डेटा फ्लो ऑफ आउटवर्ड एंड आरसीएम। इसके अंदर आरसीएम भी है और आउटवर्ड भी इंक्लूड है। इसका मतलब मैं यहाँ पे टेबल नंबर 4, टेबल नंबर 5 और 10 और 11 की बात करूंगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूं, मैं यहाँ पे बात करूंगा टेबल नंबर 4, टेबल नंबर 5, 10 और 11 की बात करूंगा, राइट सर। साथ में कहता हूं मैं टेबल नंबर 14 की बात करूंगा। अब हमने क्या देखा, मैं क्या करूंगा अपने बुक्स के अंदर, मेरी जो बुक्स है मेरी जो बुक्स है उसको मैं दो पार्ट्स में तोड़ दूंगा। दो पार्ट्स में क्या तोड़ूंगा? एक तो मैं तोड़ूंगा जो मेरे जीएसटीआर 3B 2017-18 में गया, जिसको मैंने जीएसटीआर 3B 2018-19 में लिया, जिसको मैंने जीएसटीआर 3B 2000 मैंने मैं कहता हूं नॉट टेकन, ठीक है। बुक्स को मैं यहां पोर्टल की बात कर रहा हूं, मैं वन की बात ही नहीं कर रहा। मैंने क्या कहा आपसे, मैं अपनी बुक्स को तीन पार्ट में तोड़ देता हूं कि मेरी टर्नओवर, मेरी जीएसटी, कुछ बुक्स में से निकाल करके मैंने 3B 17-18 में दिया, उस बुक्स में से निकाल करके मैंने 3B 18-19 में लिया और उसमें से मैंने कुछ नहीं दिया।
3B 17 18 और 18 19 मैं कहता हूं मैंने अपनी बुक्स को तोड़ दिया, लेफ्ट वाला पार्ट 17 18 में, राइट वाला पार्ट 18 19 में। अगर ऐसे है तो मैं टेबल नंबर 4 और 9 में रिकॉर्ड कर दूंगा। जो 3B 18 19 में गया बुक्स की फिगर, उसको मैं टेबल नंबर 10 11 और 16 में ले जाऊंगा। अगर मैंने कहीं नहीं ली तो मुझे क्या करना पड़ेगा, पे करना पड़ेगा, वो डीआरसी 03 के पे करूंगा, और डीआरसी 03 जो है वो टेबल नंबर 4 और 9 से बनेगा, वो टेबल नंबर 10 और 11 14 से नहीं बन पाएगा। आपका सवाल कि सर मैंने 3B में ज्यादा लिया बुक्स में कम है, तो मैं क्या करूंगा, जितना भी ज्यादा लिया वो यहां पे ले लूंगा। फॉर एग्जांपल बुक्स में है 100 रुपए, मैंने लिया यहां 120 रुपए, यहां ले लूंगा -20 रुपए, तो मैच हो गया। बुक्स में 100 रुपए, यहां लिया 90 रुपए, तो यहां क्या ले लूंगा 10 रुपए, मैच होता जा रहा है ना सब। देखिएगा दिस प्लस दिस, हम यहां पे क्या ले रहे हैं, कि मेरे 100 रुपए बुक्स में मैंने 120 यहां लिए, -20 यहां ले लूंगा 100 रुपीज हो गए, 90 रुपीज यहां लिए, 10 रुपए यहां ले लिए, मेरे 100 रुपीज फिर दोबारा हो गए। इसका मतलब जो टेबल नंबर 4 और 10 है ये दोनों मिलाकर के मेरी बुक से मैच होने चाहिए 100 रुपए। अगर मैंने 10 रुपए यहां लिया तो 90 रुपीज मैंने यहां लिए होंगे, इसको मैं कट करके मैं यहां पे नीचे ले जाता हूं और इसके अंदर मैं फॉर्मूला बना देता हूं, दिस प्लस दिस प्लस दिस। राइट, ठीक है, ये मेरे केस हो गए। तो अभी तक 100 रुपीज मेरा आ रहा है, मैंने 10 रुपीज यहां लिए, 20 रुपीज यहां लिए, तो मुझे क्या करना पड़ेगा, 70 रुपीज पे करना पड़ेगा। मैं 70 रुपीज डीआरसी 03 में ले जाकर के 4 और 9 में उसको लेगा। अगर मैंने यहां भी नहीं लिए, यहां भी नहीं लिए, तो मुझे क्या करना पड़ेंगे, ये 100 रुपीज पे करने पड़ेंगे। इस तरीके से आपका ये फ्लो बनेगा टेबल नंबर 4, 9, 10, 11 और 14। मैं अपनी एक्सेस शीट पे पहुंचता हूं। ठीक है जी, आइए मेरी अब दूसरी एक्सेस शीट। ठीक है जी, इसको मैं थोड़ा और ओपन कर लेता हूं। देखिए ये हम बात कर रहे हैं अभी आउटवर्ड की, राइट। देखिए अब हमें क्या करना पड़ेगा, GSTR 3B मैंने देखिए एक्सेल शीट बनाई है, विल शेयर दैट आल्सो। GSTR 3B
2017-18 इंक्लूडिंग आरसीएम 2017-18 क्या ये फिगर मुझे मिल सकती है कहीं से? जी हाँ, मैं क्या करूंगा, मैं अपनी जीएसटीआर 3 भी निकालूंगा, ठीक है, उस जीएसटीआर 3 17-18 की इंफॉर्मेशन मैं यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर दूंगा। मेरी टर्नओवर क्या गई है, आईजीएसटी कितना, सीजीएसटी कितना, एसजीएसटी कितना लिखा है मैंने ओन पोर्टल, और जो मेरी अभी ड्यूटी एंड टैक्सेस की जो शीट मैंने आपसे शेयर करी, उस ड्यूटीज एंड टैक्सेस की शीट एज पर 3B पोर्टल मैंने उसको कॉपी पेस्ट कर दिया। अब मैं क्या करूंगा, अब इसके अंदर मैं तीन तरीके की आरसीएम निकालूंगा, आरसीएम 17-18 पेड इन 17-18, आरसीएम नॉट पेड इसको आप इग्नोर कर दो एक बार, आरसीएम 17-18 पेड इन 18-19 लेके चलो उसको, ठीक है जी। अब क्या होगा, अभी आपको मैंने दिखाया कि टोटल मेरा आरसीएम कितना था 75,498, तो मैंने उसको दो पार्ट्स में तोड़ दिया क्योंकि मैंने 59,500 के ऊपर आरसीएम पे किया था, तो मैंने यहाँ पे उसकी फिगर ले ली, टर्नओवर ले ली, यहाँ पे सीजीएसटी एसजीएसटी ले लिया, इससे मेरा क्या होगा, इससे मेरा 6C या 6D, 6C और 6D आप रीड कर सकते हैं, दोनों ही आरसीएम के बारे में कहता है, 6C बनेगा, 6C या 6D बढ़ेगा और 9 बढ़ेगा, राइट। सेकंड केस, अब मेरे वो आरसीएम आएंगे जो मैंने अभी तक पे नहीं किए, इट मींस 15,998 का जो आरसीएम मैंने अभी तक पे नहीं किया, जिसके ऊपर टैक्सेस मेरे इतने, इससे भी मेरा 6C बढ़ेगा या 6D बढ़ेगा और साथ के साथ मेरा 9 बढ़ेगा, और ये मुझे पे करना पड़ेगा DRC 03 के थ्रू, ठीक है जी। ये ग्रीन मेरे आरसीएम हो गए। अब इन दोनों का टोटल मैं करूंगा तो मेरा क्या बनेगा, 4G। अगर आपके सामने GSTR9 है, देखिएगा हम प्रैक्टिकल डिफिकल्टी कर रहे हैं, पर आपके पास फॉर्म्स होने जरूरी है GSTR9 के। 4G मेरा क्या बन जाएगा, ऊपर की दोनों फिगर का टोटल साथ के साथ CGST और SGST, तो 4G मेरा बन गया। अब देखिएगा, अब मैं आपको फ्लो बनाता हूं, चल रहा हूं। मैंने क्या किया, मैंने 3B पोर्टल लिया, ठीक है जी, 3B पोर्टल 2017-18 लिया, उसकी फिगर मैंने यहाँ पे रो नंबर 3 में पुट कर दी। अब मैंने 3B पोर्टल में से आरसीएम निकाल लिया सबसे पहले, ठीक है जी। इस आरसीएम के अंदर फिर मैं दो चीज निकालूंगा, आरसीएम 17-18 में कितना लिया, 18-19 में कितना लिया या लिया ही नहीं, राइट, नॉट पेड, मैंने 3B पोर्टल पिक किया, मैंने 3B पोर्टल पिक किया 2017-18 का, ठीक है जी, उसको मैं ले गया अपने रो नंबर 3 में, ठीक है जी। इसमें से मैंने क्या किया, सबसे पहले आरसीएम निकाल लिया, इस आरसीएम को भी मैंने तीन पार्ट्स में तोड़ लिया, इस आरसीएम को मैंने 17-18 में मैंने पे किया, ठीक है जी, 18-19 में पे किया या नॉट पेड किया, यही होगा केस। तो मेरे सामने दो फिगर आ गई, पेड इन 17-18 और नॉट पेड, पेड इन 17-18 ये मेरा 4G बन जाएगा, नॉट पेड मेरा 4G बन जाएगा। अभी यहां तक इतना करते हैं, अब मैं पहुंचता हूं 4B पे या 4A पे, ये वाली फिगर। अब आप कहोगे सर 3B पोर्टल पे जो फिगर आ रही है 99,37,831, ठीक है जी, पर आपके जो बुक्स के अंदर जो फिगर आ रही है वो कितनी आ रही है, देखिएगा एक मिनट मैं उसको ओपन कर लेता हूं, वन करोड़ 14 लाख,
बुक्स में टर्नओवर है 1,14,71,756, बट पोर्टल पे टर्नओवर कितनी है 99,37,831। अब मैं अपनी शीट पे आता हूं, मैंने क्या करना है, यहां पे 3B पोर्टल ले लिया, आरसीएम ले लिया, टोटल मेरा फॉर्मूला बन रहा है। अब मैं क्या करूंगा, जो मेरे 1,14,00,000 है उसमें से मैं क्या निकाल लूंगा, आरसीएम तो मैंने निकाल लिया, वो ये रहा। अब मैं क्या निकालूंगा, बी टू सी। सबसे पहले बी टू सी मैंने निकाल लिया, विच इज कम्स टू 231,765, ये वाला और ये वाला। बी टू बी का फॉर्मूला मैंने अपने आप बना दिया 4B का, बी टू सी या बी टू बी, ये दोनों फॉर्मूले मैंने यहां पे बना दिए। अब आपका क्या हुआ, ये 4A और 4B आ गया इतना, 4G आ गया इतना, अब आपका क्या बना, ये 4H। 4H में से मैं माइनस कर दूंगा क्रेडिट नोट की एडजस्टमेंट जो मेरे 3B बुक्स में आ रही होगी, मेरा आ गया 4N, सप्लाईज एंड एडवांसेस ऑन विच टैक्सेस पेड। देखिएगा ऊपर से फिगर मैच हो रही है, अगर आपको दिखाऊं, ये फिगर जो मैंने निकाली जो 3B एज पर, देखिएगा रेड मैंने किया, What does it means? It means कि मुझे 4N में लेके जाना है 3B as per portal. अब इस 4N को आप कैसे distribute करोगे? 4N को आप distribute करोगे सबसे पहले 4G में, ठीक है, फिर आप लेके जाओगे उसको 4A में, then आप distribute कर दोगे उसको 4B में, साथ के साथ प्लस माइनस आपका क्रेडिट नोट डेबिट नोट या आपका 4I से लेकर के 4M की एडजस्टमेंट आपको इसमें करनी पड़ेगी, तब जाकर के आपका ये 4N एज पर 3B पोर्टल से मैच होगा। मैंने अपनी जीएसटी जितनी भी GSTR9 बनाई है इसको और मेरी ड्यूटीज एंड टैक्सेस को देख करके बनाई है, जिससे मेरी गलती के चांसेस ना के बराबर हो, बिकॉज Instead of giving correct information, better to take a time consuming job on one single party itself, then proceed on. मतलब जो भी मैं return file करूँ वो correct value सही picture जाए। अब देखिएगा मेरा 4N आ गया, 4N के बाद अब बनेगा मेरा 5 का C. What is 5 का C? मैंने क्या किया, company की और sorry इस firm की इस PAN number पे, अब मैं मुझे क्या करना है, ये तो मेरे बुक्स ऑफ अकाउंट से इंफॉर्मेशन आई, अब मुझे क्या करना है, कंप्यूटेशन ऑफ इनकम देखनी, ITR देखनी, कोई और अदर सेविंग अकाउंट देखना है, कोई और अदर करंट अकाउंट देखना है, कोई और अदर इनकम देखनी है, जिसके बेसिस पे मैं कोई और इनकम निकाल सकूं, नॉन जीएसटी सप्लाई, निल जीएसटी सप्लाई, एग्जेम्प्टेड सप्लाई, ये सारी चीजें मुझे देखनी है। सप्लाईज ऑन विच रिवर्स चार्ज हैज बीन पेड बाय द रिसिपिएंट, फॉर एग्जाम्पल ये काम करता है GTA का भी, ठीक है जी, GTA पर इसके सामने वाली पार्टी है फैक्ट्री, मान लो कमीशन का भी काम करता है, इंश्योरेंस एजेंट का काम करता है, तो ये तो इंश्योरेंस कमीशन इसको मिलता है, बट इंश्योरेंस कंपनी रिवर्स चार्ज में उसका GST पे करती है, तो 5C के अंदर उसकी ये इंफॉर्मेशन आ जाएगी। अब बनेगा आपका 5N, ये दिस इज द टोटल टर्नओवर इंक्लूडिंग एडवांसेस। अब ये फॉर्मूला देखिएगा क्या बना है, फॉर्मूला बना है C15 प्लस C16 माइनस C12। इट मींस मैंने यहां से रिवर्स चार्ज हटा दिया, अब मेरे टोटल टर्नओवर आ गए एज पर पोर्टल, ठीक है जी। अब मैं क्या करूंगा, 10 और 11 की यहां पे एडजस्टमेंट कर दूंगा, देखिएगा बहुत ही बढ़िया सीन बन रहा है। 99,37,831 में प्लस मैंने कर दिया 4,76,789 प्लस, मैं यहां पे क्या प्लस करूंगा, 10 में मैंने 1533 ऐड क्यों किया दिखाना चाहूंगा, बस शीट से ही फिगर पुट हो रही है और कुछ नहीं है, अगर आपकी शीट्स बन गई
तो कुछ नहीं है, देखिएगा 15, 33, 9, 24.67 की फिगर टर्नओवर की फिगर है जो मुझे एड ऑन करनी है, और ये मैंने एड ऑन कहां करी, ये मैंने एड ऑन कर दी यहां, और 11 में जाकर इनको मैंने यहां पुट कर दिया, ये मेरा क्या आ गया टोटल टर्नओवर। ये टोटल टर्नओवर का मतलब क्या हुआ, इसके अंदर मेरी टैक्सेबल सप्लाई भी आ गई, इसके अंदर मेरी एग्जेम्प्टेड सप्लाई भी आ गई, इसके अंदर मेरी निलरेटेड सप्लाई भी आ गई, इसके अंदर मेरी नॉन जीएसटी सप्लाई भी आ गई, इसके अंदर मेरी नो जीएसटी सप्लाई भी आ गई, इसके अंदर मेरी आरसीएम की सप्लाई जो रिसिपिएंट पे करेगा, मतलब सप्लायर मैं रिसिपिएंट पे करेगा, वो सप्लाई यहां पे आ जाएगी, यहां पे वो सप्लाई नहीं आएगी जिसके ऊपर रिवर्स चार्ज मुझको दे। सो इट इंक्लूड्स ऑल सप्लाई एज पर द जीएसटी एक्ट विच इज टू बी रिपोर्टेड ऑन टेबल टोटल टर्नओवर। ये आपका टोटल टर्नओवर आपकी सप्लाई से मैच होना चाहिए, ठीक है जी। दिस इज द डीआरसी 03। अब यहां पे मैंने क्या लिखा है, टैक्स पेबल डीआरसी 03 क्यों, देखिएगा ये आरसीएम मैंने पे नहीं किया था, ये वाला आरसीएम मैंने पे नहीं किया था, ये आरसीएम को मैं क्या करूंगा डीआरसी 03 में जाकर के उसको पे कर दूंगा और उसके ऊपर इंटरेस्ट लगा दूंगा। ये हमने कैलकुलेशन एक पार्टी की करी थी, एक क्लाइंट की करी थी, जिसको मैं यहाँ पे शेयर कर रहा हूँ। हमने क्या किया, इसको और इंटरेस्ट मिला करके ये दोनों डीआरसी 03 में पे कर। ये जो फिगर है, मैंने क्या किया, ड्यू डेट टैक्सेस की शीट ली और डिफरेंस ऑफ आउटपुट ले लिया, दिखाता हूं आपको। डिफरेंस ऑफ आउटपुट कितना है, 1533, 284, 729, 729, राइट, 1533, 284, 729, 729, जिससे आपका फॉर्मूला बन गया। पॉजिटिव फिगर मैंने यहां ले ली, नेगेटिव फिगर मैंने यहां ले ली और उसको कर दिया मैंने। दिस इज द आउटवर्ड सप्लाई शीट जिसके अंदर डिफिकल्टी महसूस हुई फॉर द फाइलिंग ऑफ द GSTR9। अब आरसीएम ले लेते हैं, आरसीएम को भी मैंने इन पार्ट्स में तोड़ दिया। इसमें हम अगेन तीन केसेस लेंगे, आरसीएम ऑफ 17-18 पेड इन 17-18, तो यहां पे आ गई फिगर, आरसीएम नॉट पेड और आरसीएम पेड इन 18-19। ये तीन कैटेगरी आप ले लो, यहाँ पे दो कैटेगरी छोड़ दो क्योंकि इसके ओपिनियन अलग अलग आ रहे हैं हर एक प्रोफेशनल ओपिनियन के और मॉड्यूल के। बड़ा हम मान के चलते हैं कि हमको हमको सारा ग्रेड मिलेगा और वो हमने 17-18 का 17-18 में लिया, 17-18 का 18-19 में लिया, ये मैंने 17-18 में पे नहीं किया, ये मैंने पे ही नहीं किया अभी तक, तो इन तीन पार्ट्स में मैं तोड़ दूंगा। अब देखिएगा इन तीनों की क्लासिफिकेशन क्या क्या होगी, मैं यहाँ पे लेके चलता हूं। अगर मैंने 17-18 का 17-18 में पे किया, ध्यान से देखिएगा प्लीज, अगर मैंने 17-18 का 17-18 में पे किया तो ये मेरा टेबल नंबर 4G में जाएगा। यहां पे मैं साथ के साथ 4G भी ले लेता हूं, 4G में जाएगा, 6C बढ़ेगा, 6D बढ़ेगा और 9 बनेगा। अगर मैंने इसको पे ही नहीं किया तो 4G में जाएगा, 6C बढ़ेगा, 6D बढ़ेगा, 9 बढ़ेगा और DRC 03 में वो पे हो जाएगा। मैंने यहाँ पे नहीं किया क्योंकि मैंने इसे ऑलरेडी पे किया हुआ है और वो टैक्स पेड मेरे 3B से ऑटो पॉपुलेटेड होकर एडजस्ट हो जाएगा। बची बात यहाँ पे, मान लीजिए कुछ ऐसे रिवर्स चार्ज हैं जो मैंने 18-19 में पे की। अब ये बात देखने वाली है कि इसकी कैलकुलेशन कैसे होगी। यहाँ पे मैं ले लेता हूं, मेरे रिवर्स चार्ज 2017-18 के पेड इन 2018-19, इसके अंदर कितने लिम्स आएंगे देखिएगा। टेबल नंबर 4 और टेबल नंबर 9 के अंदर वो फिगर्स जा रही हैं जो मैंने 17-18 में पे करी, बट ये रिवर्स चार्ज मैंने पे किया 2018-19 में, तो टेबल नंबर 4 में नहीं जाएगा, 9 में नहीं जाएगा। अभी 18-19 में पे किया, 18-19 में तो सिर्फ कहता है कि पार्ट 5 की इंफॉर्मेशन ही, वो कहता है कि पार्ट 5 में आपको इंफॉर्मेशन देनी है अगर आपने जितने भी पिछले साल में इंफॉर्मेशन की इस साल में ली है।
पर मैं बात करूं कि रिवर्स चार्ज का सिर्फ एक ही कॉलम है 4G, इसके अलावा और कोई कॉलम ही नहीं है। अब डेटा फ्लो बनाते हैं। अगर मैं मान के चलता हूं कि मेरा 1 लाख का ऐसा RCM है जिसके ऊपर 2.5% और 2.5% का CGST और SGST बना। अब देखिएगा फ्लो क्या बनेगा। 17-18 का RCM 18-19 में पे किया, ये आपकी 4G में चली जाएगी ये फी, क्योंकि 4G का और कोई कॉलम नहीं। 4G में क्या जाएगा? 1 लाख रुपए। टेबल नंबर 10 और टेबल नंबर 11 में चला जाएगा 2500 और 2500। अब देखिएगा क्या, आपने रीड किया होगा टेबल नंबर 10 और टेबल नंबर 11। अभी मैं बात कर रहा हूं आउटवर्ड की, क्योंकि RCM के अंदर दो लिम्स आएंगी। एक तो आएगी आउटवर्ड, सबसे पहले तो टैक्स पे करना पड़ेगा, उसके बाद मुझे लेना पड़ेगा ITC। अभी मैं बात कर रहा हूं सिर्फ आउटवर्ड की। टेबल नंबर 4G में जाएगा टैक्सेबल वैल्यू। टेबल नंबर 10 और 11 नहीं लेता क्योंकि मुझे इंक्रीज करना है, तो मैं लेके चलता हूं टेबल नंबर 10 में जाएगा RCM और टेबल नंबर 14 में जाएगा RCM का टैक्स, टैक्स पेबल और टैक्स पेयर मैच हो जाएगा। ये मैं कॉपी कर लेता हूं इसके साथ, ठीक है जी। अब बारी बात ITC लेने की। अब ITC मैंने 3B कब लिया? 18-19 में लिया होगा। 3B 18-19 का मतलब टेबल 6A की बात करूं, टेबल 6A इज द 3B का ऑटो पॉपुलेटेड, यहां पे लिख लेता हूं टेबल 6A 3B का ऑटो पॉपुलेटेड 2017-18 का। टेबल 6B और GSTR9 कहता है कि 3B का ऑटो पॉपुलेटेड 17-18 का। इसकी बाइफरकेशन अब मुझे करनी है कि मैंने 2018-19 में कितना लिया, साथ के साथ टेबल 6CB का ये कहता है, टेबल 6CB ये कहता है कि अदर देन RCM का दो मैंने 2018-19 में कितना लिया वो यहां पे ले लो। अब टेबल 8A पे पहुंचते हैं। टेबल 8A कहता है कि 2A वाला ITC। टेबल 8B कहता है 6B प्लस 6H की फिगर। टेबल 8C कहता है कि दो मैंने 2018-19 में लिया। ये मैंने गलत बाइफरकेशन करी है, ये बाइफरकेशन ऊपर की आई है, ठीक है जी। टेबल 6 से 3B का ITC जो मैंने 17-18 में लिया, उसी बाइफरकेशन मुझे 6B 6C 6 आपके D में करनी है। 8A 2A वाला ITC, 8B 6B और 6H लेते हैं, ध्यान से करेंगे। 6B मेरे B2B इनवर्ट सप्लाई है और 6C 6D मेरे क्या है? RC, ठीक है जी। अब 8B मेरा क्या है? 6B और 6H, इसका मतलब 6C और 6D नहीं है, तो यहां पे तो लेके नहीं जा सकता मैं। 6C में क्या लेके जाऊंगा? देखिएगा 6A 3B 17-18, 6B B2B 2017-18, 6C RCM 2017-18 रजिस्टर्ड डीलर के थ्रू, RCM अनरजिस्टर्ड डीलर के थ्रू। अब आ गया RCM 17-18 अनरजिस्टर्ड डीलर के थ्रू। 8A 2A वाला ITC, 8B 6B प्लस 6H, 8C जो मैंने 2018-19 के अंदर लिया, जो मैंने 2018-19 के अंदर लिया अदर देन RCM। अब आप मुझे बताइए कि ये ITC जो मुझे लेना है 2500-2500, ये मैं कहां लेके जाऊं? इस कॉलम में मैं लेके नहीं जा सकता। क्या इस कॉलम में लेके जाऊं? जरा आप देखेंगे क्या इस कॉलम में मैं लेके जा सकता हूं ITC जो मैंने 17-18 का 18-19 में लिया। ये 2A का ITC, ये 6B प्लस 6 है, ये 18-19 अदर देन RCM। तो RCM के बारे में यही है, यहां नहीं कहता, तो मुझे कहां लेके जाना पड़ेगा?
टेबल नंबर 10, 11, 12, 13 पार्ट 5 पे चलते हैं। वहां पे टेबल नंबर 13 और 12 है। 12 कहता है लेने का, 13 कहता है, 12 कहता है रिवर्सल का, 13 कहता है लेने का। तो मैं क्या करूंगा, ये 2500 रुपए, ये 2500 रुपए मैं क्या करूंगा टेबल नंबर 12 में रिकॉर्ड। टेबल नंबर 12 और टेबल नंबर 12, ठीक है जी। इस तरीके से ये प्रोसेस आपका रिवर्स चार्ज का बनेगा। इनवर्ट की बात करते हैं, देखिएगा 6A 3B का आईडीसी इंक्लूडिंग आरसीएम, इनपुट एज पर 3B पोर्टल, 6B बुक्स वर्सेस पोर्टल मैच विद पोर्टल, 6B में इनपुट इनपुट सर्विस ऑफ कैपिटल गुड्स का एज पर बुक्स और ये डिफरेंसेस आ जाएंगे। आरसीएम पेड इन 17-18 6C और 6D में आ जाएगा, 9 से सेटअप हो जाएंगे। 6I मेरा ये बनेगा, K मेरा कोई ट्रांजिशन क्रेडिट, M मेरे कोई और अदर क्रेडिट, मेरे बनेंगे 6N, 6M और 6I से बनेगा मेरा 6O, ठीक है जी। आइए इसको छोड़ दीजिए, टेबल नंबर 14 को, टेबल नंबर 13 में क्या है, ITC availed फॉर द प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर। ये मेरे ITC आ गए, देखिएगा इतने 5,63,000 के ITC मेरे एज पर बुक्स, 5,60,000 के ITC मेरे एज पर पोर्टल। इट मींस मैंने 3,000 समथिंग रुपए के ITC, 2300 रुपए के ITC मैंने पोर्टल पे 17-18 वाले 18-19 में लिए। अगर 18-19 में लिए, यहां से देखिएगा 188,249 मैंने कहां लिए, टेबल नंबर 13 में लिए। अगर मैंने रिवर्सल किए, अगर ये फिगर नेगेटिव होती तो टेबल नंबर 12 में चली जाती। अब आपका आ गया टेबल नंबर 6 कंप्लीट हुआ, 12 हो गया, 13 हो गया, टेबल नंबर 6, 12 और 13। अब पहुंचते हैं आपके टेबल 8A की क्लासिफिकेशन के ऊपर। अब आप कहोगे सर टेबल 8A तो ऑटो पॉपुलेटेड है, टेबल 8B जो आ रहा है वो 6B और 6H से ले रहा है, टेबल 8C वो वाले ITC लेने हैं जो मैंने 17-18 वाले 18-19 में लिए। अभी कैसे पता चलेगा 17-18 वाले 18-19 में लिए, आइए ये मेरे रिवर्स चार्ज 17-18 वाले 17-18 में पेड, ये मेरे रिवर्स चार्ज जो मैंने पे ही नहीं किए तो इसका मैंने मुझे पे करना है 409 में। ITC ऑन इनवर्ड सप्लाई अदर देन RCM 8C, फॉर्मूला देखिएगा क्या बन रहा है, मैं आपको फॉर्मूला दिखाना चाहूंगा। D16 ITC जो मैंने 17-18 18-19 में अवेल किया, माइनस मैं कर दूंगा RCM, ठीक है जी। साथ के साथ अब एक और चीज यहां पे बताना चाहूंगा, अगर मेरे 2A में ITC, 2A का जो मेरा ITC है वो मेरा 2A का ITC कहां आएगा, 8A में। अगर 8A माइनस 8B माइनस 8C विच इज 8D, अगर ये पॉजिटिव रहता है, शुरू शुरू में मैंने बताया था, अगर ये पॉजिटिव रहता है
तो वहां से बनेगा 8E और 8F. अगेन आई एम रिपीटिंग, 8A माइनस 8B माइनस 8C से बनेगा 8D और 8D से बनेंगे मेरे 8E और 8F अगर ये पॉजिटिव फिगर आती है तो. देखिएगा ये पॉजिटिव फिगर आ गई, ये पॉजिटिव फिगर आ गई, इससे मेरे क्या बन गए 8E में पॉजिटिव फिगर आ गई. अभी आप यहां पे देख रहे होंगे कि मैंने यहां पे 513, 147.43, 274.58 ये तीनों मैंने यहां पे ऐड क्यों किए. 8E का मतलब क्या हुआ, ITC अवेलेबल बट नॉट अवेल्ड. इट मींस मैंने क्या किया यहां पे 513 प्लस 147.43 प्लस 274.58 मैंने क्या किया, मैंने 2A वर्सेस बुक्स मैच करी तो मुझे पता लगा कि ये डिफरेंसेस आ गए, ये वो ITC हैं दैट आर द क्रेडिट बीइंग नॉट अलाउड बीइंग अवेलेबल टू मी बट नॉट अवेल्ड. ये मेरे टोटल बने 935.01, ठीक है, यही सी में आ गया, यही एस में आ गया. मैंने इसको कर दिया यहां पे कॉपी पेस्ट 8E में. जैसे ही मैं 8E करूंगा मेरे क्या बन गया 8K. 8K जो मेरा टोटल ITC है दैट इज लैप्स, वो मेरे 2A के मिसमैच से मैच होना चाहिए. 2A का मिसमैच का मतलब 2A वर्सेस बुक्स. आपका जो 8K है एज पर GST पोर्टल वो आपका ये कहेगा. सो दिस इज द फॉर्मेट, दिस इज द फॉर्मूला विच आई प्रिपेयर्ड ऑन द बेसिस ऑफ द फ्लो ऑफ द GSTR9. ये फ्लो हमने देखा पूरे 9 का, हमने इनवर्ट कर लिया, हमने आउटवर्ड कर लिया और हमने आसिम कर लिया. नाउ मूविंग टू आवर क्वेश्चन, ITC से हम थे, फटाफट क्वेश्चन को रिपीट करते हुए चलते हैं. आई हैव अवेल्ड ITC इन सितंबर 17 इन GSTR3B, अगेन बाय मिस्टेक इन अक्टूबर 17 क्लेम ITC ट्वाइस. हाउएवर आई हैव रिवर्स द सेम इन द फॉर्म GSTR3B ऑन नवंबर 17 व्हाइल फाइलिंग फॉर्म 9, हाउ कैन आई करेक्ट. देखिएगा जो करेक्ट वैल्यू है उसके उसको आप 6B और 6H में ले जाओ, देन कोई फर्दर एक्शन नहीं है. या तो आप देखेगा आपने अगर 100 रुपीज का क्रेडिट लिया है तो आप 6B में ले जाओ, अगर आपने 120 लिया और 20 रिवर्सल किया तो 6B में 120 ले जाओ और 7H में उसका रिवर्सल करो. एज द केस में भी क्रेडिट हैज बीन रॉन्गली टेकन इन ट्रैन 1, फिर मैंने क्या किया उसका 3B में रिवर्स कर दिया, क्या उसके डिस्क्लोजर देनी है, नहीं ऐसा कोई जरूरी नहीं है. इन द गिवन केस सिंस द क्रेडिट अवेल, बहुत सारे केसेस में ऐसे हुआ कि मैंने क्रेडिट ज्यादा ले लिया अब उसका रिवर्सल मैंने किया, देयरफॉर द डिटेल ऑफ सच रिवर्सल मस्ट बी डिस्क्लोज इन टेबल नंबर 12. टेबल नंबर 12 क्या, रिवर्सल का. पहले 6 में उसका 6 के टेबल नंबर 6 में उसका आप ट्रांजिशन क्रेडिट ले लो, फिर 12 में जाकर के उसको आप रिवर्सल कर दो. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ सेपरेटली डिक्लेयरिंग, यू हैव टू डिक्लेयर सेपरेटली ITC on the inputs, capital goods and the services. It's mandatory. Person opting out of the composition scheme have availed the input tax credit on the goods in stock, how to disclose and what done. एक registered person है जिसने composition opt out कर दिया, is eligible to avail the input tax credit lying as a stock. देखो कोई भी credit जो होगा वो उसका जो credit होगा वो 9A में मिलेगा under 6M. 6M देखेगा 9A में, वहां पे उसका उत्तर क्रेडिट मिल जाएगा. सम क्रेडिट हैज बीन अवेल्ड रॉन्गली विच हैज बीन आइडेंटिफाइड इन द काउंट ऑफ द GST ऑडिट, हाउ टू रिवर्स सच क्रेडिट. गलत क्रेडिट ले लिया तो 7H में उसका रिवर्सल कर सकता हूं या मैं DRC 03 के उसको पे कर सकता हूं. क्रेडिट हैज बीन अवेल्ड ऑन द सर्टेन इनवॉइस बट द इनवॉइस इज नॉट अपीयरिंग इन 2A. ये भी हमने केस किया, क्या था जो सीरियल नंबर 8 था, appears to provide for disclosure of additional information. ठीक है जी, there is no other specific requirement under the reversal of the credit. तो मैं क्या करूंगा, जो मैंने details report करी table number 8 में, that the basis for the department. 8A और 3B का आपको mismatch निकालना है. अगर 8D मेरा positive है तो उसकी bifurcation देनी है, अगर 8D वो negative है no further disclosure would be required.
बट यू हैव टू मेंटेन द रिको. ठीक है जी. इट इज डिफिकल्ट टू रिकनसाइल द जीएसटीआर 2A विद द आईटीसी ऑन द इंडिविजुअल इनवॉइस बेसिस. कैन इट बी डन एट द एग्रीगेट लेवल वेंडर वाइज ऑन डिस्क्लोजिंग एनुअल रिटर्न? ऐसा पॉसिबल है भी नहीं. एक बार हम रीड कर लेते हैं. आपको ओवरऑल बेसिस देखनी है, इनवॉइस वाइज देखनी है, जीएसटीएन वाइज देखनी है. Credit is appearing in GSTR 2A, but the physical invoice is not available. Whether the credit is reversed, since you have to satisfy the section 16, 17, 18 of the condition. Agar wo satisfy nahi hoti, then reversal in your table number 7. Otherwise, take it. 6H. Whether it is mandatory for bifurcation of the input tax credit? Yes, it is mandatory to bifurcate into input service and the capital goods. Bahut hi badhiya sawal. Is there an impact of inappropriate classification of the credit under the input or capital goods? Since inappropriate disclosure of the credit under inputs of the capital goods may have an impact of the reversal of route 42 or 43. Agar maine yahan pe classification galat di, to mujhe route 42 43 mein जो मैंने एग्जेम्प्टेड टर्नओवर और कैपिटल गुड्स को जो मैंने कंसीडर नहीं किया, वो रिफंड लेने में और नेट आईटीसी को यूज करने में मेरी डिफिकल्टी होगी इन द केस ऑफ अ एक्सपोर्ट की केस. वेदर द आईजीएसटी अवेड ऑन इंपोर्ट ऑफ गुड्स कुड बी कंपेयर्ड विद जीएसटी 2A? सर, वो जीएसटी 2A में नहीं आता. इंपोर्ट की चीजें आपको सेपरेटली रिपोर्ट करना पड़ेगा. मेन क्वेश्चंस पे आ जाता हूं मैं. Many taxable person have not been able to file their TRAN1 credit due to technical glitches. और मैंने उसका credit 17-18 में ले लिया. कोई भी credit, आपका transition का credit, वैसे तो TRAN1 के through ही जाएगा. Additional credit that have not been transferred to the credit ledger cannot be directly availed in the end. वो आप ले नहीं सकते. Unless and until आपको authority empower करे. ये हमने डिस्कस कर चुके हैं आरसीएम के बारे में. क्रेडिट इज नॉट अपीयरिंग इन 2A. एट द सेम पॉइंट ऑफ टाइम इट इज नोटिस दैट वेंडर हैज नॉट फाइल्ड देयर 3B आल्सो. क्या मैं उसका क्रेडिट ले सकता हूं? अगेन सेक्शन 16 की कंडीशन यू हैव टू फुलफिल. कंडीशन ऑफ सेक्शन 16 इज दैट द क्रेडिट शुड बी क्लेम ओनली इफ द टैक्स हैज बीन पेड टू द गवर्नमेंट बाय द सप्लायर. वेयर द सप्लायर हैज नॉट फाइल्ड देयर 1 और 3B, द टैक्स हैज नॉट बीन पेड टू द गवर्नमेंट, हेंस दिस कुड बी रिजल्ट इन वायलेशन ऑफ द कंडीशन ऑफ सेक्शन 16 रिजल्टिंग इनटू द नॉन पेमेंट ऑफ टैक्स बाय द सप्लायर रिजल्टिंग इनटू द रिवर्सल ऑफ दैट क्रेडिट. आई कुडंट क्लेम आईटीसी फॉर 17-18 अप टू मार्च 19. दैट इज लैप्स. यू कांट अवेल द क्रेडिट एज पर द GSTR9 फॉर्मेट. HSN. Table 15 of annual return requires the particulars of the refund, whether the refund applied, sanction, or to be disclosed. वो कहता है कि आपकी 17-18 से pertaining की transactions आपको इसके अंदर लेनी है. Similar is the demand की लेनी है. ठीक है जी. HSN wise आपको summary देनी देनी है, outward की भी देनी है, inward की भी देनी है, जिनकी 1.5 crore से ऊपर turnover है उनको देनी है. अच्छा, एक चीज और है. इनवर्ड आपको आउटवर्ड और इनवर्ड सप्लाई के एचएसएन कोड की समरी देनी है. ये जो क्राइटेरिया आपको इस फाइनेंशियल ईयर का प्रूफ नहीं करना, प्रीवियस ईयर का प्रूफ करना है. अगर प्रीवियस ईयर में आपकी 2 crore की सेल है तो एचएसएन देनी है. अगर मान लीजिए केस लेते हैं प्रीवियस ईयर में 2 crore की सेल, इस साल 1 crore की सेल, तो प्रीवियस ईयर में 1.5 crore क्रॉस हो गया तो आपको एचएसएन इस साल देना. अगर प्रीवियस ईयर में 1 crore, इस साल 2 crore, तो आपको एचएसएन नहीं देना. तो मुझे जो कंडीशन है वो प्रीवियस ईयर में देख, प्रीवियस ईयर की देखनी है फॉर द पर्पस ऑफ टेकिंग द एचएसएन वाइज समरी. इनवर्ड की मुझे 10% ऑफ द टोटल समरी देनी है. डेबिट नोट क्रेडिट नोट की भी देनी है. ठीक है जी. सबमिशन ऑफ एनुअल रिटर्न इज रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द रजिस्टर्ड पर्सन ऑफ द ऑडिटर. एनुअल रिटर्न इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ द रजिस्टर्ड पर्सन ओनली. Auditor is required to reconcile the detail only. Whether there is a disclosure requirement pertaining to anti-profiteering? Yes. Because under the verification tab, aap dekhoge, I hereby solemnly affirm and declare that the information given herein above
is true and correct to the best of my information and my belief, and that any reduction in the prices has been passed on to the customer or buyer, तो anti profiteering का भी clause मुझे disclosure यहाँ पे, मतलब check तो करना है पर disclosure यहाँ पे नहीं है, ठीक है जी, ये हम कर चुके हैं। अच्छा interest amount आपको देखना section 50 के through, section 50 के through interest की calculation देखनी है, IGST, CGST, SGST, but आपको क्या करना है consolidated देना table number 14 के अंदर। लिमिट हम देख चुके हैं, मैंने कंप्यूटर एबिलिटी कर दी है, क्या उसके बाद भी एडिट कर सकता हूं? जी हां, कभी भी एडिट कर सकते हैं, प्रोसीड टू फाइल बटन या सबमिट करने से पहले, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। एग्जेम्प्टेड एंड नॉन जीएसटी इनवर्ट सप्लाई ऑप्शन नॉट अवेलेबल जीएसटीआर 909, क्या मुझको यहां पे इंफॉर्मेशन देनी है? देयर इज नो रिक्वायरमेंट to declare the inward supply related to exempted and non-GST supply. Similar, अगर मैंने GSTR 4 में नहीं ली, तो GSTN का भी यही कहना है, you are not able to disclose that detail also in your GSTR 9A. कभी-कभी किसी cases में annual return का tab open नहीं हो रहा, वो tab open इसलिए नहीं हो रहा, क्योंकि उसने 1 और 3 भी या 4 file नहीं करी, उस pertaining to the financial year. CBSE का press release आ चुका है, जिसके अंदर हम discuss कर चुके हैं already. Last date 30th June. Information containing 2A as on 1 May is auto populated in 8A. Inward input tax credit on inward supply shall be declared from 18-19, वो 8C में जाएगा. सर के साथ 17-18 के transaction आपने 18-19 में करी, वो आपकी table number 10, 11, 12, 13 में चला जाएगा. कोई और एडिशनल सप्लाई आपको करनी है तो 4 और 9 में ले जा करके उसको DRC03 को पे कर दोगे, ये हम डिस्कस कर चुके हैं। IGST के बारे में कहते हैं आपका जितना भी IGST का क्रेडिट है आप टेबल 6C में ले जाओ जुलाई 17 से लेकर के मार्च 19 के बीच में। टर्नओवर के बारे में डिस्कस कर चुके हैं कि आपको पूरे फाइनेंशियल ईयर का टर्नओवर लेना है, निल टर्नओवर वाले की 9 करनी है, 9C नहीं जाएगी, ठीक है जी, ये एक्स्ट्रा पॉइंट इसमें आ रहा है। इज इट मैंडेटरी टू डिक्लेयर द परचेज डिटेल इन 9A? यस, द परचेज डिटेल्स आर मैंडेटरी इन केस ऑफ इनवर्ड सप्लाई लायबल टू आरसीएम रिसीव फ्रॉम रजिस्टर अनरजिस्टर्ड पर्सन इन टेबल नंबर 7A 7B, हाउएवर द टैक्स पेयर कैन यूटिलाइज इंफॉर्मेशन फर्निश्ड इन 4A 4B 4C ऑफ द जीएसटीआर 4 ऑफ प्रोवाइडिंग दीस डिटेल। फर्दर इसमें एक और चीज ऐड करूंगा, जो भी इनवर्ट सप्लाई 9A के लिए लेनी है उसमें आरसीएम नेट ऑफ डेबिट नोट क्रेडिट नोट लेना पड़ेगा, व्हाई फाइलिंग जीएसटी 9A पोर्टल इज नॉट एक्सेप्टिंग जीरो टर्नओवर, ठीक है, तो उसमें आपको निल रिटर्न फाइल करनी है, उसमें कोई इश्यू नहीं है। टेक्निकल इश्यू पे आते हैं, ईवीसी के बारे में कंप्यूटर लायबिलिटी मैंने कर दी, प्रोसीड टू फाइल बटन कर दिया, लेट फी आप पे करोगे और ईवीसी और डीएससी के थ्रू आप उसको कर दोगे, रेडी टू फाइल बटन उसके बाद आ जाएगा, प्रोसीड टू फाइल बटन। कुछ ये इश्यूज से आपकी कोई, आपको अगर 9 फाइल करनी है तो आपको पीछे की रिटर्न 103 फाइल करना जरूरी होगा, जिसके बिना आगे की प्रोसीड नहीं कर पाओगे। टैक्स पेयर फाइल नहीं कर पा रहे, हमने जीएसटीआर 9 कंप्यूटर लायबिलिटी के बाद आरईटी 009 करके ऑप्शन आ रहा था, वो हटा दिया गया, सेव रिक्वेस्ट अंडर प्रोसेस, ये सब एरर्स से ही हटा दिए गए। So no additional liability cannot be paid through the annual return. Additional liability is to be disclosed in the annual return under part 2 and part 5 and disclosed tax payable in table number 9 and 14. In case of any query, you can ask for on this number, on this emails. Let us discuss one by one any query related to the
your question related to the filing of GSTR 9 or 9A. कुछ इसमें अगर रह जाता तो मैं आप भी डिस्कस Have you prepared any WhatsApp group? Which name? Webinar on GST is the 15th of June. Let us discuss one by one the question related to a question hai. सर जब 2018-19 में एक सवाल मेरे पास आया कि सर 18-19 के अंदर जब 18-19 में दिखाएंगे तभी तो 10 में आएगा सर 18-19 में अगर मैंने कोई अपनी आउटवर्ड सप्लाई दिखाई तो वो 10 में आएगा इंक्रीज करी तो वो 10 में आएगा डिक्रीज करी तो वो 11 में आएगा मैंने उसका क्रेडिट लिया तो वो 12 में आएगा और 13 में रिवर्सल आएगा अगर मैंने 17-18 का 18-19 में लिया If 15 lakh is reported in financial year 18-19, then it will be reported in table number 10. If not reported in 18-19, then where it will be reported in GSTR 9? आपका सवाल एक बार क्लियर और कर लेते हैं कि अगर 100 रुपीस मेरी टोटल सप्लाई है इस सप्लाई में से 100 रुपीस में से मैंने अगेन आई एम रिपीटिंग कि मैंने 120 रिपोर्ट किया 17-18 में तो मैं क्या करूंगा 120 टेबल नंबर 4 में ले जाऊंगा 20 रुपीस का रिवर्सल टेबल नंबर 11 में कर दूंगा अगर मैं कहता हूं कि मैंने 90-10 लिया तो 90 टेबल नंबर 4 में ले जाऊंगा और 10 मैं टेबल नंबर 10 में ले जाऊंगा अगर मैंने कहीं नहीं किया तो टेबल नंबर 4 में ले जाऊंगा और टेबल नंबर 9 के थ्रू पे कर दूंगा एक और सवाल 100 एज पर बुक्स 80 टेकन इन 17-18 20 नॉट टेकन एंड 20 नॉट टेकन इफ द 20 नॉट टेकन देन टेक इट इन 4 एंड पे थ्रू 9 एक और सवाल RCM shown in 17-18 3B how it have been paid in 18-19 there could be the possibility कि जब मैंने ऑडिट स्टार्ट करी 2018 के अंदर सितंबर 18 आप ले लो मैंने ऑडिट स्टार्ट करी तो मुझको पता लगा कुछ ऐसे ITC हैं जैसे 50,000 के जो मैंने पे नहीं किए तो मैंने क्या किया अक्टूबर 18 की GSTR 3B के अंदर तो 50,000 के ऊपर जीएसटी मैंने पे कर दिया अब 17-18 का वो रिवर्स चार्ज है 18-19 में मैंने उसको पे किया अब 18-19 में उसको पे किया तो मैं उसको कहां ले जाऊंगा मेरा सवाल मैं उसको 4G में टैक्सेबल वैल्यू में ले जाऊंगा टेबल नंबर 10 में उसकी टैक्सेस ले जाऊंगा टेबल नंबर 14 के टैक्स पेबल में ले जाऊंगा और टेबल नंबर 14 के टैक्स पेड से एडजस्ट करूंगा एक और सवाल RCM paid in 18-19 for 17-18 where it will be reported that we have discussed if any ITC not shown in 3B not shown in 3B but shown in 2A then take it through 8E or 8F either ITC is not availed or not eligible
चिराग गुप्ता जी का सवाल, व्हाट वी शुड डू इफ एनी आईटीसी टेकन इन 3B बट नॉट शोन इन 2A? सर 3B में आ रहा है और 2A में नहीं आ रहा, ये हम डिस्कस कर चुके हैं. देयर माइट बी द केसेस दैट द सप्लायर हैज नॉट अपलोडेड दैट इनवॉइस, देयर बाय नॉट रिफ्लेक्टिंग इन माय 2A. इफ नॉट रिफ्लेक्टिंग इन माय 2A देन प्लीज टेक दैट क्रेडिट ऑन द बेसिस ऑफ सेक्शन 16, 17 और 18. My query is, if we have invoice and we have claim input in 3B, but still counterparty supplier didn't show sale or not file 1, then there is a mismatch in 2A. So please suggest what and how to do this in GSTR9. And should we have to pay liability, not disclosure? Other than this, you have to take a figure in 8A. 2A wala ITC, 8B, 3B wala ITC, 8C, again 3B wala ITC, nothing else. If 8D is negative, no further action is required. Unless and until you might have to satisfy all the condition of section 16. If any of the condition of section 16 is not satisfied, then reversal takes ticket 7 and pay through DRC03. If you have satisfied all section 16, supplier has not uploaded that invoice, it's not my concern, it's the concern of the supplier, it's concern of the department to check that supplier, whether the supplier has not filed their return or not uploaded that invoice, thereby not reflecting in my 2A. In take it letter to the department and letter to the client supplier also, that why you should not reported that invoice to my portal, and on the basis of that I have taken the credit. In case of any liability in the future, I will not be here. As per ICA guidance note, information in 4B is to be extracted directly from table 4 of GSTR1 subject to tax discharge, right? I also said that in GSTR3B or 17-18, irrespective of the nature of the supplies, intrastate or intrastate, and the quantum of the supply, they may require to be disclosed within this set. If the tax is paid in 3B, then we can report in GSTR9 according to the guidance note. Kavita ji ne Hindi mein answer dene ke liye bola hai. My query is that if we have an invoice and we have claim taken in 3B, see, maine ek ITC leke chalta hu, 100 rupees ka mera ITC hai. GSTR 1 में सप्लायर ने नहीं अपलोड किया वो इनवॉइस, और 3B में मैंने ले लिया क्योंकि सप्लायर ने वो इनवॉइस अपलोड नहीं किया और मेरे 2A में नहीं आ रहा. 2A में नहीं आ रहा इसका मतलब ये नहीं है कि मुझको क्रेडिट नहीं मिलेगा. I have to check the basic condition of section 16, whether the tax invoice has been issued, whether the goods has been moved, whether the supplier has paid the taxes, whether I filed the return, whether they have filed the return, and whether I have paid to my supplier within a period of 180 days. On the basis of these condition, ye jo condition hai charo ki mujhe goods move hue, mujhe tax invoice mila, maine 180 days ke andar usko payment kar di, मैंने अपनी रिटर्न फाइल करी हो, उसने अपनी रिटर्न फाइल करी हो, उसने टैक्स पे किया हो, अगर ये कंडीशन सेटिस्फाई होती हैं, देन आई एम एलिजिबल टू टेक दैट क्रेडिट. अगर ये कंडीशन फुलफिल नहीं होती, टेबल नंबर 7 में उसका रिवर्सल आप कर दोगे एज पर रूल 37, रूल 42, 43, अदर रिवर्सल एज द केस में भी. साथ के साथ उस रिवर्सल को आपको विद इंटरेस्ट टैक्स पे करना पड़ेगा DRC03 के. 14 में उसको नहीं लेके जाना क्योंकि 14 में वही आइटम जाएगी जो आपकी 10 और 11 की जाएगी. 2A में नहीं आ रहा इसका मतलब ये नहीं है कि आप क्रेडिट नहीं लोगे. 2A में आ रहा है इसका मतलब ये भी नहीं है कि आप सारा क्रेडिट भी ले लोगे. 2A में आ रहा है तो उसको आपको 8E और 8F में डिस्ट्रीब्यूट करना है. 2A में नहीं आ रहा, यू हैव टू प्रूव इट. What if we have taken ITC in 3B and supplier has paid GST, but as GST no was not with the supplier? I can't understand that question.
what if we have taken ITC in 3B and the supplier has paid GST? Please clear your question. I'm not able to understand it. Sir, if we have filed extra income in GSTR 1, okay. But if you have not made any treatment in 1819, then can I mention extra income table number 11? Sir, क्या आपने 17-18 के अंदर उसको ले लिया? Again, I'm repeating. कि अगर मेरे 100 रुपीस के अगर मेरे 100 रुपीस की टर्नओवर है, 100 रुपीस के ऊपर अगर मेरे 18 रुपीस का टैक्स बनता है, वो 18 रुपीस का टैक्स और 100 रुपी की वैल्यू अगर मैंने अपने 3B 17-18 में ली है, तो 409 में जाएगी. 18-19 में ली है तो टेबल नंबर 10 और 14 में जाएगी. अगर नहीं ली तो 409 में जाएगी. इसके अलावा और कोई आंसर नहीं बनता. एक्स्ट्रा इनकम क्या होता है मैं नहीं समझ पाया हूं. एक्स्ट्रा इनकम आप तब लोगे जब उसके ऊपर आपको जीएसटी पे करना है, तो 4 में ले जाओ. एग्जेम्प्टेड है, निल जीएसटी है, नॉन जीएसटी है, तो उसको आप टेबल नंबर 5 में ले जाओ. नेक्स्ट क्वेश्चन इज टेबल नंबर 7A 7B, 7C, 7D, 7E में रिवर्सल कब आएगा? वो प्रॉपर प्रोसीजर उसके अंदर लिखा हुआ है. टेबल नंबर 7A में रूल 37 के रिवर्सल है. जो मैं 180 डेज से ज्यादा की पेमेंट करता हूं तो रिवर्सल करना पड़ता है. 7B में ISD क्रेडिट का रिवर्सल है. 7C में आपके रूल 42-43 के रिवर्सल है. ये सारे रिवर्सल आपको रिकंसिलेशन 9C में जाकर के मिलेंगे. टेबल 7 का कोई इफेक्ट आपको टेबल जीएसटीआर 9 में नहीं मिलेगा. 9C में उसका इफेक्ट जाकर के मिलेगा. 3B में रूल 37, 39, 42, 43 की रिवर्सल नहीं की. अगर नहीं की देन आपको रिवर्सल करनी पड़ेगी जीएसटीआर 9 के अंदर. यहां भी नहीं करी तो जितना क्रेडिट आपने लिया उतना क्रेडिट आप ले सकते हो. लेना चाहिए उतना ही लेना है. रिवर्सल भी करना जरूरी है. रिवर्सल करना होगा तो टेबल नंबर आपको 18-19 में लिया तो टेबल नंबर आपको 12 में ले जाना पड़ेगा. इफ एक्सेस एक्स्ट्रा इनकम मींस इनकम मोर देन इनकम ऑफ 3B, अगर ये इनकम है और उसके ऊपर टैक्स लगता है तो 4 में ले जाओ. टैक्स नहीं लगता, एग्जेम्प्टेड है, नॉन जीएसटी है, नील रेटेड है, एज अ केस में भी, तो उसका टेबल नंबर 5 में ले जाओ. If excess ITC has been taken in 3B and reversed in 18-19, then it will be reported in table number 8 for matching 3B and 2A. Sir, अगर आपने excess ITC लिया है, excess ITC आपके table 6A में भी आ रहा होगा, तो आपको 6A की classification आपको as per portal ITC से करनी है, then आपको reversal करना है as per table number 12 और 13 में जाकर के. जितना आईटीसी अगर लिया या रिवर्सल किया वो टेबल नंबर 12 और 13 में जाकर के उसको आपको एडजस्ट करना पड़ेगा. और कोई क्वेरी? एनी अदर क्वेरी रिलेटेड टू दिस वेबिनार? एक आ रहा है, एक क्वेश्चन आ रहा है, उसको हम ले लेते हैं लास्ट क्वेश्चन की फॉर्म में. So thank you very much for this wonderful webinar. We have discussed the practical issues, the Excel utility, the Excel sheets, and various correlated point in the GSTN9. साथ के साथ हमने दो PPT share कर दी है जिसमें 9C की offline utility you have to use. साथ के साथ GSTN9 में आपको किस table में क्या information लेके जानी है, you have to put it. एक मोहित कुमार जी ने तो मोहित कुमार जी का सवाल है, sir, again I am saying that I have wrongly taken more income in GSTR1. But not cleared in next financial year. It doesn't matter. You have to take it. Sir, more income ka matlab, main samjha nahi. If it is an income, if it is an actual income, then report it. If it is not your income, then not report it in your GSTR9. Can we change the figure in GSTR9 after click on proceed to file? Sir, proceed to file button agar ho gaya, EVC generate ho gaya, ARN number generate ho gaya, then not able to change it. GSTR9 can't be revised. Dividend received is shown in PL. Where is to be reported? It's an exempted income. Show it in 5D. Okay, sir. Thank you. Thank you so much. So over to Raj Chawla ji.
Thank you, CA Praveen Sharma ji, for a wonderful deliberation on the issues on GSTR. और मैंने देखा बहुत अच्छे से हमारे प्रवीण शर्मा जी ने सब चीजें एक्सप्लेन की आप लोगों को. और दोस्तों मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि जो ये हमारी अभी वेबिनार हुई है इसकी वीडियो रिकॉर्डिंग मंडे मॉर्निंग में, क्योंकि आज ये नाइट में प्रोसेस होगी, कल संडे है, तो मंडे मॉर्निंग आप सब लोगों को हम ये रिकॉर्डिंग भी भेज देंगे. पीपीटी हमने ऑलरेडी आपकी मेल पे भेज दी है. फिर भी अगर आपको कोई किसी भी तरह की कोई हेल्प की जरूरत है, कोई आपको पीपीटी नहीं मिलती है, तो आप हमारे ऑफिस की जो कोऑर्डिनेटर मिस जीनत हैं उनसे बात कर लीजिएगा. और मैं प्रवीण शर्मा जी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो हमारे इस ग्रुप में रहें, ताकि आप लोगों की फ्यूचर में भी किसी तरह की कोई भी क्वेरीज होती हैं तो ये आपको टाइम टू टाइम आपको आंसर कर सकते हैं. प्रवीण शर्मा जी आपने नंबर शेयर कर लिया? बिल्कुल सर, प्रवीण शर्मा जी ने आपसे अपना मोबाइल नंबर भी शेयर कर लिया है. कोशिश कीजिएगा कि आपकी क्वेरी ग्रुप पे या इंडिविजुअल एसएमएस व्हाट्सएप पे आए. आज की डेट में आप सब समझते हैं कि लोग बिजी रहते हैं, और हमारे प्रवीण जी तो इतने अच्छे हैं, हमेशा फोन पिक करते हैं जितना पॉसिबल होता है. और फिर भी आपकी कोई क्वेरीज हैं ग्रुप पे होंगी तो उसका फायदा ये होता है कि उस तरह की कई बार सभी लोगों की क्वेरीज होती हैं, तो सब लोगों का फायदा हो जाएगा. कोशिश कीजिएगा कि आप ग्रुप में अपनी क्वेरीज डालते रहिएगा, हमारे सीए प्रवीण शर्मा जी आपकी क्वेरीज को रिजोल्व करते रहेंगे. विद दिस वर्ड आई एम थैंकफुल टू ऑल ऑफ यू फॉर जॉइनिंग अवर वेबिनार एंड मेकिंग दिस इज सक्सेसफुल. एंड आई एम आल्सो थैंकफुल टू सीए प्रवीण शर्मा जी फॉर गिविंग दिस वंडरफुल डेलीवरेशन टू ऑल ऑफ यू. नाउ थैंक यू वेरी मच. जी मत को बुलाना. इससे बोलो ना.